أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم زیارت عراق کے حوالے سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور اس ضمن میں آج ہمارا 11واں درس ہے. پچھلی مرتبہ ہم نے مسجد کوفہ اور اس کے اندر ہونے والے اعمال اور موجود زیارات سے استفادہ کیا تھا, لیکن جس طرح نجف میں حرم امیر المومنین کے اطراف بہت ساری زیارات ہیں, اسی طرح خود مسجد کوفہ کے آس پاس اور شہر کوفہ کے ارد گرد بہت ساری زیارات ہیں جن کی آشنائی آپ کی روحانی ترقی کے لیے ممدود و معاون ہوگی. یہ زیارات یا تو مسجد کوفہ کے آس پاس ہیں یا خود شہر کوفہ کے آس پاس. فرض کر لیں کہ اگر آپ مسجد کوفہ میں موجود ہیں تو کچھ زیارات کو تو آپ پیدل ہی کور کر سکتے ہیں آس پاس, جیسے میسم تمار ہے, جناح خدیجہ بنت علی, لیکن کچھ زیارات ہیں اس کے لیے آپ کو بس میں جانا پڑے گا, جیسے کمیل بن زیاد ہے, مسجد حنانہ ہے. جس کا طریقہ کچھ یوں ہوتا ہے کہ آپ ہوٹل سے نکلے نجف, آن دا وے جو زیارات آپ کے رستے میں آئیں آپ کرتے چلے گئے اور پھر آپ پہنچتے ہیں میسم تمار کے روزے کے پاس, وہاں آپ کو اتار دیا جاتا ہے اور آپ جو ہے وہ میسم تمار, اس کے بعد بیت علی اور پھر جو زیارات آس پاس ہیں وہ کر لیں. ویسے تو مسجد کوفہ کی جو زیارت ہے وہ ایک اسپیل میں, ایک گو میں یا ایک دن میں نمٹا دی جاتی ہے, اور آپ کو میں نے بتایا تھا کم از کم ہاف آف دا ڈے یا پانچ چھ گھنٹے تو چاہیے کم از کم مسجد کوفہ میں اسٹے کرنے کے لیے, وہاں کے اعمال کے لیے اور وہاں کی روحانیت کو جذب کرنے کے لیے. لیکن اگر آپ میں ہمت ہے تو ایک ہی دن میں دو اسپیلز رکھ لیں, یعنی فجر سے یا ناشتے سے لے کر ظہرین تک آپ نے اطراف زیارت نمٹائی آن دا وے فرام ہوٹل ٹل کوفہ یا ٹل مسجد کوفہ, آن دا وے جتنی بھی زیارت آئیں ظہرین تک زیارت نمٹانے کے بعد آپ نے بریک لیا ظہرین کا, لنچ کا, اس کے بعد پھر آپ نے مسجد کوفہ کی زیارت نمٹا لی. عموماً لوگ بڑا مشکل ہوتا ہے ان کے لیے کوفہ کے اعمال اور اطراف کوفہ دونوں ایک ساتھ, اور وہ دن بڑا تھکا دینے والا ہوتا ہے جس دن لوگ مسجد کوفہ جاتے ہیں اور وہاں پہ اعمال کر کے آتے ہیں. لیکن جیسے کہ ہم نے بتایا ہے کہ اب نئی نئی زیارات وجود میں آ رہی ہیں, ایک تو یہ کہ لوگوں کا جوش و جذبہ بڑھ گیا ہے, جس طرح جتنا دنیا میں ظلم بڑھ رہا ہے اتنا مظلوم کی طرف رغبت بھی بڑھ رہی ہے لوگوں کی. لوگ دیکھتے ہیں اپنے آس پاس ہونے والے ظلم, پھر لوگ کہتے ہیں کہ وہ جو سب سے بڑا مظلوم تھا ہم نے اس کو ہی نہیں دیکھا, لوگوں نے اس کی طرف توجہ نہیں کی. اگر وہیں پہ اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا اور ظالم سے ہم بدلہ لے لیتے تو یہ نوبت نہیں آتی دنیا میں, ایک تو اس لیے. دوسری یہ کہ عراق کی جو سیاسی صورتحال ہے, معاشی صورتحال ہے, کافی بہتر ہو گئی ہے, تو کنسٹرکشن کا کام ہے وہ بڑھ گیا ہے, روڈیں بن گئی ہیں, ٹوائلٹس بن گئے ہیں, کھانے پینے ہوٹلز کے حوالے سے عمارتیں بن گئی ہیں, سہولیات پیدا ہو گئی ہیں. پھر وہ لوگ جو سیکیورٹی ایشوز کی وجہ سے بہت کچھ چھپائے ہوئے تھے اب انہوں نے بہت کچھ بتانا شروع کر دیا ہے. مگر فرض کر لیں میرے گھر کے پیچھے کسی امام زادے کی قبر تھی,
मैंने छुपाई भी थी, नहीं बताया था लोगों को, लेकिन अब हालात ठीक हैं तो नए नए स्पॉट्स इमामजादों की जो है वो वजूद पे आ रही हैं। ऐसा नहीं कि वो खुदा ना खासा ईजाद की गई हैं, जी नहीं, वो थी मौजूद तकिये के बास बाइस हालात के बाइस, लोगों को मालूम नहीं था, और ख़ुद अगर मालूम भी था तो हम खुद वहाँ जाने से ज़ाहिरीन परहेज किया करते थे कि हालात ठीक नहीं है, बहुत ज़्यादा दूर नहीं जा सकते। अभी भी हालात आप 100% तो नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी बहुत बेहतर है। जैसे एक ज़माने में हिल्ला की ज़ियारत नहीं हुआ करती थी, अब होती हैं, कुछ लोग हिम्मत करके जो है वो बगदाद भी चले जाते हैं, अब सीरिया भी जाना लोगों ने शुरू कर दिया। तो मस्जिद कूफा तो हमने अमल कर लिए, अब उसका तरीका ये है आप होटल से निकलें, ये जो राइज तरीका है वो यही है कि आप होटल से निकलें ऑन द वे गाड़ी रुकवाते रुकवाते इतराफ़े कूफा इतराफ़े मस्जिद कूफा निमटाते निमटाते इन द लास्ट एट द एंड ऑफ द डे आप पहुँचे मस्जिद कूफा, फिर वहाँ सुकून से मस्जिद कूफा के आमाल बेहतर तो यही होता है कि वो शाम के वक्त ठंडे टाइम किए जाए, अगर गर्मियाँ हैं वरना सर्दियाँ हैं तो आप दोपहर में कर लें। तो मस्जिद कूफा आप आखिर में पहुँचें या फिर आप मस्जिद कूफा निमटा के बाकी चीज़ें कर लें। तो अमूमन कूफे का नाम जहन में आते ही मस्जिद कूफा फ़कत जहन में होती है कि बस यही एक ज़्यारत है और नहीं है, हालांकि वहाँ पर बहुत सारी ज़्यारत हैं, जैसे नजफ़ अशरफ खुद हरम अमीर मोमिनीन, लेकिन उसके आसपास जो ज़्यारत हैं मौला के चाहने वाले और उनकी नस्बत से जो बहुत सारे वाक़ियात मोजज़ात करामात हैं वो भी बाखर बाहर देखने के काबिल है। हाँ, नजफ़ में हरम अमीर मोमिनीन एक ऐसा मुकाम है कि जो जैसे अंगूठी में नगीना, इसी तरह खुद कूफा बहुत सारी ज़्यारात का मजमू है, उसमें मस्जिद कूफा एक अंगूठे में नगीने की मानी थे। जब हम होटल से निकलेंगे तो ये ज़्यारात हैं तकरीबन 14 ऑन द वे टिल यू रीच मस्जिद कूफा, उसके बाद फिर आप मस्जिद कूफा में दाखिल हों। तो ये एक एक करके हम करेंगे, इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये एक एक करके हम अभी डिस्क्राइब आपके सामने करेंगे। अच्छा, दूसरा ये कि इंशाल्लाह हमेशा जितना अंदाज़ा नहीं था आपकी दिलचस्पी और उसका तहरीर का, जिसकी प्रिंट आउट इंशाल्लाह अनकरीब हम ऑफिस में पहुंचा देंगे। जितनी भी हमने नशिस्तें की हैं 10-11 नशिस्तें, तो इसके प्रिंट आउट हमारे पास मौजूद हैं, हमें नहीं मालूम था। हाँ, वो तमाम, अच्छा इसमें ये है कि जो हदीस हैं उनके कम्प्लीट रेफरेंसेस उस पर मौजूद होते हैं, जो हम प्रिंट आउट आपको देते हैं, आयात हैं रिवायात हैं, और उसमें ज़रूरी बात है जो बात रह गई हो वो भी आ जाती है, तो वो मौजूद है। लेकिन जिस तरह हमें पता चला कि वो नोट्स लिखे जा रहे हैं और किसी मदरसे में पहुंच भी गए वो लिखकर, तो फिर हमें एहसास हुआ कि नहीं, इसके अगर हम खुद प्रिंट आउट दे दें तो ये मौजूद है खुद हमारे पास पर्सनल कंप्यूटर पर। तो इंशाल्लाह अगले हफ्ते से हम इनको देना शुरू कर देंगे। तो जितनी भी आयात रिवायात या अहम नुकात हैं, अहम बातें हैं, इंशाल्लाह आपको उस प्रिंट आउट में मौजूद हैं, मिल जाएंगी। उस प्रिंट आउट को आप सामने रख के अगर दर्स सुन लें तो खुद ब खुद आपको बहुत सारी चीज़ें असबर हो जाएंगी। अगर आप बस में बैठे होटल से, अच्छा ये दिन आपको बिल्कुल फ्रेश रखना है, कोई छोटी चीज़ छोटी बीमारी कोई प्रॉब्लम कोई हैसल कोई जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए, बहुत अच्छी नींद लेनी है, बल्कि आम नींद से 1 घंटा ज़्यादा भी ले लें तो बहुत अच्छा है, बहुत थका देने वाला दिन होता है। और कोशिश करें सुबह ही उठ जाएं, अमूमन ये पाकिस्तानी काफिलों की बहुत ज़्यादा सुस्ती काहली होती है, और बहुत अफसोस होता है हमको ये देखकर कि हमारे ख्याल में जैसे 10 दिन का पैकेज है तो वो 10 दिन का पैकेज नहीं होता, वो 5 दिन का पैकेज होता है, क्योंकि हम 11-12 बजे लोग सो के उठते हैं वहाँ पर, ये बहुत एक अफसोसनाक अमर है। और हमें याद है कि जब हम आवासिस्तानी के वहाँ गए थे मिलने के लिए, तो वहाँ एक और काफिला आया हुआ था, वहाँ हमें तकरीबन 3-4 घंटे लग गए थे आकाशिस्तानी के वहाँ पे। जब हम निकले तो हमने कहा कि भाई वहाँ बशीर नजफी के पास भी चले जाएं, सुस्ती काहली हो रही थी प्लस माइनस कन्फ्यूजन, तो हिम्मत करके चले गए, पता चला कि वो काफिले वाले भी मौजूद थे वहीं पे। तो हम बड़े हैरान हुए कि ये हमारी तरह चाको चौबन लोग हैं, उनसे पूछा तो पता चला कि वो सुबह कूफा होके आ गए, वो लोग कूफे के अहमाल और कूफा घूम के आ चुके थे, और हम होटल में अंगड़ाइयाँ जमाइयाँ लेकर इस्तखारा निकाल के पहुँचे थे कि आज कहाँ जाएँ कहाँ ना जाएँ।
तो बाहर के जो लोग हैं उसमें बहुत अच्छा मैंने देखा है सिस्टम और ऑर्गेनाइज तरीका होता है। एक एक मैं आपको और बता दूं बात, आप भी जहन में रखें, कारवान में जाएं तो कारवान वालों को भी बतला दें, ये जो बस है इसका हम इस्तेमाल नहीं करते सही। बस में स्पीकर होना चाहिए, जहां आप जा रहे हैं जैसे मस्जिद हनाना, ऑन द वे अगर ब्रीफिंग हो जाए मस्जिद हनाना में क्या क्या है, वहां जाकर फिर आपको जो है वो एक इशारा करना होता है, ये जगह यहाँ पे ये पढ़ना, यहाँ पे ये करना है। होता क्या है, सबसे ज़्यादा नुकसान ख़वातीन को होता है। अब मौलाना मर्द हज़रात होते हैं, वो उन्होंने बोलना शुरू किया, अमूमन स्पीकर और वो नहीं होता हमारे पास पोर्टेबल माइक, तो वो बोलना शुरू करते हैं तो लोग जमा होना शुरू होते हैं, तो मर्द हज़रात आगे आ जाते हैं जल्दी जल्दी और औरतें जो है वो पीछे रह जाती हैं, अब आवाज़ उन तक पहुँचती नहीं है। फिर औरतों के साथ बच्चे भी होते बेचारे हैं, किसी को वॉशरूम जाना है, किसी को चप्पल पहनाना है, किसी को कुछ देना है खाना, तो बड़ा नुकसान हो जाता है। तो आजकल ये सिस्टम शुरू हुआ है, लेकिन हमारे यहाँ अभी भी राइज नहीं है पाकिस्तानी काफिलों में। ये वेस्टर्न कंट्री से जो काफिले आते हैं वो बस को बहुत यूज़ करते हैं। बस में आप आइसोलेटेड हैं, कोई एक्सटर्नल इंटरप्शन नहीं है, कोई आवाज़ का इशू नहीं है, माइक का लीगल इस्तेमाल है, वरना और जगहों पर माइक अलाउ नहीं होता। तो अगर आप अंदर ही थोड़ी सी ब्रीफिंग दे दें कि भाई हम यहाँ जा रहे हैं, ये काम है। अच्छा, हम बेचारों को जो ज़ाहिरीन हैं थोड़े से सीधे साधे से होते हैं, उनको यही नहीं मालूम होता कि ये कितने घंटे का सफ़र है, कितने मिनट का सफ़र है। फर्ज कर एक घंटे का सफ़र है तो कम से कम आदमी अपनी नींद पूरी कर ले, या 5 मिनट 10 मिनट तो फिर आपने आपको एक्टिव अलर्ट रखे, उस 5-10 मिनट में आप सो गए, पहले वजू टूट गया, फिर वजू करने गए और आए पता चला कि अमाल मिस हो गए या बहुत सारी चीज़ें मिस हो गई। तो ये तमाम चीज़ें अगर आप ऑर्गेनाइज रह के जहन में रख के चलें, बस का इस्तेमाल हमने कहा कि ज़रूर करें, उसमें खराटे लेने से बेहतर है और खाने पीने से बेहतर है। जो स्नैक्स लेके जाते हैं बहुत गलत करते हैं, स्नैक्स बिल्कुल ना लेके जाएं जब निकलें, तो कोई चीज़ खाने पीने के साथ नहीं होनी चाहिए, आपकी तवज्जो भी बटेगी और फिर वॉशरूम वाला मसला भी होगा और जो बातें बतलाई जाती हैं वो भी मिस हो जाएंगी। बहरहाल आप निकले होटल से तो ऑन द वे जो बस रुकेगी वो मस्जिद हनाना पे रुकेगी और वहाँ पे दो ज़ियारत आपको करनी है, मस्जिद हनाना और कुमैल बिन ज़ियाद। उसके बाद आप दोबारा बस पे बैठ जाएंगे और फिर आप डायरेक्ट उतरेंगे मीसमत अम्मार के रोज़े के पास। बस वहाँ से उतरने के बाद फिर आपको पैदल ही घूमना है। तो बस ये जहन में रखें, 5 या 10 मिनट 2.5 किलोमीटर दूर है ये मस्जिद हनाना नजफ से शुमाल मशरक़ की तरफ। ये जो शाहरा नजफ है मेन मरकज़ी उस पे वाक़ है और ये इलाका जो है सोविया कहलाता है। यहाँ पे कब्रिस्तान भी है जो कि सोविया कब्रिस्तान कहलाता है और लोगों को अमूमन मालूम नहीं है, बस लोग ये समझते हैं ये मस्जिद हनाना है, उसके साथ कुमैल बिन ज़ियाद है, दैट्स इट। लेकिन असल में कुमैल बिन ज़ियाद इज़ अ पार्ट ऑफ कब्रिस्तान जो कि सोविया कब्रिस्तान कहलाता है या मोहल्ला सोविया। तो उसमें बहुत सारी कब्रें भी हैं, मौला के असहाब की कब्रें हैं, तो अगर भी उनको भी देख लिया जाए ना। वैसे अभी तक एहतमाम नहीं है, हम जितनी भी ज़ियारत पे गए हैं कुमैल बिन ज़ियाद के अलावा वहाँ पे जो असहाब अली दफन हैं उनका एहतमाम नहीं किया जाता ज़ियारत पे। तो अगर वो भी एहतमाम कर लिया जाए, साथ साथ थोड़ा सा घूम के कब्रिस्तान में देख लिया जाए तो वो भी आपके लिए थोड़ा सा, उसके लिए कि मुझे वही है कि एनर्जी आपको चाहिए। अब काफिले वाले वो इतनी बड़ी बस को छोटी छोटी गलियों में लेके नहीं जा सकते, ठीक है। कुमैल बिन ज़ियाद है जिसे मैं तमाम बड़ी बड़ी शाहराहों पर वाक़ हैं, लेकिन बहुत सारे असहाब हैं जो बहुत ज़्यादा मारूफ जगहों पर या खुली जगहों पर दफन नहीं हुए, तो आपको पैदल जाना पड़ेगा। तो ये आप ख़ुद भी मतलब काबिले वाले ये देख रहे होते हैं, जब हमने इनको 8 बजे बुलाया और ये 12 बजे ऊँगते हुए आँखें मलते हुए आ रहे हैं, तो ये लोग हमारे साथ क्या घूमेंगे। जबकि हम देखते हैं ईरान वाले काफिले होते हैं और जो वेस्टर्न कंट्रीज़ के काफिले होते हैं बहुत एक्टिवली मूव कर रहे होते हैं। एक तो हम होटल में वहाँ टाइम ज़ाया कर चुके होते हैं 2-4 घंटे जमा होने में, और फिर वो बस से जो उतर रहे होते हैं उसमें टाइम ज़ाया, तो बहुत सारी ज़्यारतें निकल, नुकसान आ भी गए। जितना आप टाइम वेस्ट करेंगे, वेट करवाएंगे, खुद जो है लेट होंगे, तो आपकी ज़्यारत जो है वो ज़ाया होगी। बहुत सारी ज़्यारत हो सकती है, यानी जो 10 डेज़ का पैकेज है हमने बताया, लिटरली आप शायद रोज़ाना की बेसिस पे 5 या 6 घंटे जैसे कहते हैं ना कि एनर्जेटिक डायनेमिक आप जो खर्च करते हैं वो 5-6 घंटे करते हैं, बाकी 5-6 घंटे आप होटल में गुजार रहे होते हैं या 5-6 घंटे आप कहीं बस बैठे हुए होते हैं। लेकिन आपका जो असल मकसद है वहाँ पे ये कि जल्दी जल्दी जगहों को देखना और वहाँ पे जो आमाल है उनको करना और वहाँ पे जो है वो मेंटली फिजिकली स्पिरिचुअली जो है प्रेजेंट रहना, ये जो असल चीज़ है। तो ये मोहल्ला सुबिया है कि जहाँ पर कब्रिस्तान भी है और असहाब अली की भी कब्रें हैं, कुमैल बिन ज़ियाद का भी मज़ार है और मस्जिद हनाना भी है। मस्जिद हनाना
हनाना अरबी के लफ्ज़ से निकला है, और जैसे अरबी में उर्दू में भी है ऐसा कि जैसे परिंदों की चहचहाट कहलाती है, जो आवाज़ होती है, कबूतर का हुटरहूम कहलाता है, सांप की जो है वो फंकार है वो कहलाती है, बकरी की मैमे है, तो जानवरों की आवाज़ों के नाम हैं। तो अरबी में जानवरों की आवाज़ों के नाम हैं न सिर्फ, बल्कि रोने के अलग नाम है और हंसने के अलग नाम है। तो ये जो ऊँटनी का बच्चा रोता है उसको हनाना कहते हैं। तो हुआ ये था, जो पहली फजीलत मस्जिद हनाना की है, कि जब असीरा ने करबला का काफिला यहाँ से गुजरा था, तो एक रिवायत के मुताबिक यहाँ मस्जिद नहीं थी, तो सर अकदस हुसैन जो है एक जगह पर रखा गया। तो जब कहते हैं कि जब वो सर अकदस वहाँ पर रखा गया, तो उस जगह से सिसकियों की रोने की आवाज़ आई, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई ऊँटनी का बच्चा अपनी माँ के खो जाने पर रोता है। तो वहाँ से लोगों ने उस जगह का नाम हनाना रख दिया, फिर लोगों ने वहाँ मस्जिद बना डाली और उस मस्जिद का नाम हनाना पड़ गया। और इसकी तस्दीक जो है हमें दीगर रिवायात से भी होती है, मतलब जब हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम नजफ़ अशरफ आए थे, तो उन्होंने तीन जगह रुक के नमाज पढ़ी थी। एक तो यही मस्जिद हनाना सर अकदस हुसैन वाली जगह, दूसरी जो है वादी सलाम मुकाम इमाम साजिब अलैहिस्सलाम, और तीसरी मरकज़ अमीरुल मोमिनीन। तो तीन जगहों पे उन्होंने, अहम तरीन जगहें जिसे कह लीजिए कि थी, कि जहाँ पे आपने जो है वो नमाज अदा की थी। और एक जगह जब वो नमाज अदा कर रहे थे यहीं हनाना के पास, तो लोगों ने पूछा था कि आप यहाँ नमाज क्यों पढ़ रहे हैं, उन्होंने कहा कि यहाँ पर सजाद हुसैन जो है वो ला के रखा गया था। एक जो रिवायत है, दूसरी रिवायत, उसमें ये मिलता है कि जब मौला अली की मैयत जनाजा वहाँ से गुजर रहा था, उनकी शहादत के बाद लोग लेके जा रहे थे, तो थोड़ी देर के लिए वहाँ रखा गया जनाजा। पर कुछ लोग कहते नहीं, जनाजा गुजर रहा था, यहाँ पे जो मौजूद मस्जिद थी पहले से, वहाँ से रोने की आवाज़ें बुलंद हुई। और ये भी मिलता है कि मस्जिद में एक मीनार था जो बाकायदा झुक गया था ताज़ी में, तो वहाँ से लोगों ने जो है वो जो रोने की आवाज़ थी, वही ऊँटनी के बच्चे के रोने की आवाज़ थी, वहाँ से लोगों ने इस मस्जिद का नाम, जो मस्जिद थी मौजूद, उस मस्जिद का नाम मस्जिद हनाना रख दिया। अच्छा, एक और दिलचस्प बात कि सुतून हनाना मस्जिद नबवी में भी है, और इसकी जो तफसीर है वो हमें कुछ यूँ मिलती है कि रसूलुल्लाह जिस सुतून से खजूर के दरख्त के तने से टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे, वो जो है बेकार हो गया था, यानी जब उनको मिंबर मिला, किसी ने ऑफर की कि मैं आपके लिए मिंबर बना दूँ, एक सहाबिया के बेटे थे बड़े, मिंबर बनाया, रसूलुल्लाह ने जब पहला खुतबा दिया उस मिंबर में, अभी उन्होंने खुतबा ही नहीं शुरू किया कि उस खजूर के तना, अच्छा वो दरख्त खजूर का दरख्त नहीं था, तना था बस, काट के लाया गया था, वहाँ रख दिया गया था, टेक लगा के जैसे पिलर है आपका, तो आपने खुतबा शुरू नहीं किया वहाँ से रोने की आवाज़, और इतनी ऐसी रोने की आवाज़ कि असहाबे रसूल भी रोने लगे। तो रसूलुल्लाह उठे और गए, उसको गले लगाया, उससे कुछ बात की, फिर भी वो रोना शुरू कर दिया, उसने रोने लगा, चुप नहीं हुआ, जैसे बच्चे बाप चुप कराते हैं, मुश्किल कुछ ऑफर्स करते हैं उसको, चॉकलेट की, इसकी उसकी, फिर एक बहुत बड़ी सी ऑफर करते हैं तो वो चुप हो जाता है। तो रसूलुल्लाह ने उसको ऑफर की कि अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें ऐसी जगह लगा दूँ या वहाँ लगा दूँ जहाँ से तुमको लाया गया, तुम फिर से हरे भरे हो जाओ, और जो हज्जाज इकराम है हर साल तुम्हारे साए के नीचे बैठे और तुम्हारे फल से लुत्फानंदोज़ हों। तो कहने लगा कि मैं आपकी जुदाई कैसे बर्दाश्त कर दूँगा, ये सब कुछ तो ठीक है, मैं इसलिए थोड़ी रो रहा हूँ, मैं जो असल में इसलिए रो रहा हूँ कि मुझे बस आपकी गुर्बत चाहिए। तो रसूलुल्लाह ने फिर उसको कहा कि ठीक है, तुम जो है जन्नत में मेरे साथ रहोगे। फिर रसूलुल्लाह ने लोगों को कहा लोगों ने फिर हुक्म दिया कि इस तने को जो है वहीं पे दफना दिया जाए, तने को जो है वहीं पे दफना दिया गया। और ये जो मेम्बर रसूल है, ये आपको मेम्बर रसूल नज़र आ रहा है, ये नक्शे के मुताबिक देखें ये है, इसके पीछे लेफ्ट साइड पे जब आप नमाज पढ़ते हैं, रियाजुल जन्ना है ये वो जगह जो जन्नत का टुकड़ा है, और यहाँ पे बड़ी धक्कम भेल होती है, तो यहाँ पे जब नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ने के बाद आप पीछे नहीं जा सकते, आपको आगे जाना होता है, तो ये है रूट ऑफ एग्जिट। बस जब आप निकल रहे होते हैं तो इसको आप हाथ लगाते हुए निकल जाएं, यहाँ पे शोकते खड़े हुए होते हैं, तो ये जो है वो सुतून है कि जिससे रोने की आवाज़ वहाँ जो तना था वहाँ पर मौजूद था। तो मौला अली के लिए भी मस्जिद रोई तो हनाना उसका नाम पड़ गया, और रसूलुल्लाह के लिए जो तना रोया तो उस मुकाम का नाम भी सुतून हनाना पड़ गया।
एक तीसरी फजीलत भी हमें मिलती है कि हन्ना जो लफ्ज है वो ईसाइयों के यहाँ चर्च के नाम के तौर पर इस्तेमाल होता है, यहाँ पहले चर्च था जो बाद में उसको मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। तो ये भी एक बड़ी बात है, जैसे काबा था जहाँ पे बुत परस्ती होती थी तो बुत तोड़ के वहाँ पे जो है वो खाने काबा में अल्लाह की इबादत शुरू हो गई, यहाँ पे मस्जिद बनाकर अल्लाह के लिए नमाजें लोगों ने पढ़नी शुरू की। बहरहाल एक बात यहाँ पे साबित हो गई कि जिनो एम्स और मलाइका क्या हैवानात और जमादात और नबातात भी गिरिया उजारी करते हैं अहले बैत की फरकत, अहले बैत की जिसे कहते हैं जुदाई में। तो अगर कोई आपके गिरिया पे एतराज़ करे तो उसको रसूलुल्लाह के मस्जिद नबवी के सुतून हन्नाना की मिसाल दीजिए कि वहाँ पे भी तो एक सुतून है, उसका नाम सुतून हन्नाना क्यों रखा हुआ है, कि वो तना क्यों रोया था। जब वो तना खजूर का तना रो सकता है रसूलुल्लाह की फरकत में जुदाई में, वो ये मस्जिद हन्नाना नहीं रो सकती क्या? करबला के वाक़े पे कोई पत्थर नहीं रो सकता, कोई जिन नहीं रो सकता, या कोई जिसे कहते हैं नबतात में से कोई दरख्त नहीं रो सकता? तो जब ये सब कुछ रो सकते हैं तो हम क्यों नहीं रो सकते अहले बैत की जुदाई में या अहले बैत होने वाले मजालिम में? यहाँ पर आप रुकिए और वो मंजर याद कीजिए कि जब सर अबदस हुसैन वहाँ से गुजरा होगा, वो मंजर याद कीजिए जब मौला अली की जो है मैयत को लेके लोग जा रहे होंगे जस्द अधर को, और उसके बाद एक दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नका तरा मकानी व तस्माउ कलामी। इसके बाद वो ज़ियारत भी पढ़ी जा सकती है कि जो हमने हरमे अमीर मोमिनीन में मुकाम रसूल हुसैन पे पढ़ी थी, अगर आपको याद होगा कि वो मुकाम के जहाँ पे छठे इमाम आए थे और अपने बड़े बेटे हजरत इस्माइल के साथ रुक कर ज़ियारत अमीर मोमिनीन पढ़ी थी, और फिर अपने बेटे को कहा था कि अब तुम ज़ियारत इमाम हुसैन पढ़ो। उन्होंने कहा कि इमाम हुसैन तो करबला में है। उन्होंने कहा कि नहीं, कि जब वो यहाँ से काफिला गुजरा था तो उनका सर अकदस यहाँ दफना दिया गया। तो एक रिवायत हमें ये भी मिलती है, तो वो रिवायत वो ज़ियारत जो सज्जादत हुसैन के हवाले से हरमे अमीरुल मोमिनीन में पढ़ी जाती है, वो ज़ियारत यहाँ पे भी पढ़ सकते हैं हम। उसके बाद मस्जिद हनाना से जब आप बाहर निकलेंगे तो कुमैल बिन ज़ियाद का रोज़ा बिल्कुल सामने ही है, और सोबिया मोहल्ला या सोबिया कब्रिस्तान जो है वहाँ पर ये मौजूद है। कुमैल बिन ज़ियाद मौला अली के बहुत ही मशहूर शागिर्द असहाबी गुजरे हैं, मौला के वैसे तो बहुत सारे शागिर्द असहाबे सर या असहाबे खास मौला के वो सहाबा थे कि जिनके लिए कहा जाता था कि वो हर जंग में हर अव्वल दस्ते बिल्कुल आगे खड़े रहते थे कि जब तक दुश्मन हमें नहीं मार लेगा उस वक्त तक मौला तक नहीं पहुँच सकता। और यही लोग फिर अमन के दौर में मौला के हर हुक्म के इजरा में मौला की मदद किया करते थे, यानी यूं समझ लीजिए एक टांग पे खड़े रहते थे मौला की खिदमत के लिए। किसी भी किस्म की खिदमत हो, जंग हो या अमन हो, जो कम से कम तादाद बताई गई है वो 6,000 बताई गई है, लेकिन हज़ार इसकी तादाद जो है वो 10,000 या इससे भी ज़्यादा है। लेकिन इन 6,000 में भी जो जिन चंद गुने चिन्ह लोगों को जो नाम लिया जाता है वो तो सबसे पहले तो मालिक अश्तर के लिए लिया जाता है, उसके बाद जो है वो कुमैल बिन ज़ियाद हैं, मीसम तम्मार हैं, और फिर दीगर जिनके भी नाम आपको हम बताएंगे। तो कुमैल बिन ज़ियाद एक नाम है और बहुत ही माशाल्लाह कदावर शख्सियत हैं, सहाबी अमीरुल मोमिनीन हैं, बहुत उन्होंने दिक्कतें ज़हमतें मुश्किलात उन्होंने उठाई हैं। ये महले वकूँ हैं कुमैल बिन ज़ियाद के रोज़े का जो मस्जिद हनाना के बिल्कुल सामने वाक़े हैं, और ये खुद इलाका जो है तकरीबन 2.5 किलोमीटर 5-10 मिनट के ड्राइव है, नजफ से आप निकलते हैं वहाँ पर आपको मिल जाएगा। जिस कबीले से इनका ताल्लुक़ था उस कबीले का नाम था नखा बनू नखा, और ये ऐसा कबीला था यानी पूरा के पूरा कबीला, वरना तो होता ये है कि कबीले का एक फर्द दो फर्द एक खानदान दो खानदान या सैकड़ों अफराद चंद सौ अफराद, नहीं पूरा का पूरा कबीला जो है रसूलुल्लाह की खिदमत के लिए इस्लाम की खिदमत के लिए तैयार रहता था। कि इसके लिए बाकायदा रसूलुल्लाह ने दुआ मांगी थी अल्लाहुम्मा बारिका फिल नखा, कि अल्लाह तू कबीले नखा पर अपनी बरकत भेज, यानी पूरे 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 के पूरे कबीले पे, यानी तकरीबन 100% कबीला ऐसा था या इस काबिल था कि रसूलुल्लाह ने तमाम कबीले वालों के लिए जो है वो दुआ की थी। कुमैल बिन ज़ियाद का जो कबूल इस्लाम है वो बड़ा दिलचस्प है। आखिरी हज से 6 महीने पहले रसूलुल्लाह ने खालिद बिन वलीद को यमन की तरफ भेजा कि वहाँ के लोगों को इस्लाम का पैगाम पहुँचाओ,
लेकिन वहां पे कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, कुछ कंफ्यूजन हो गया कि वहां के लोग जो है वो खालिद बिन वलीद की बात पर लबैक ना कह सके, बल्कि लड़ाई हो गई और बाकायदा उन्होंने पथराव शुरू कर दिया। बात जब रसूलुल्लाह तक पहुंची तो रसूलुल्लाह ने फौरन मौला अली को भेजा कि तुम कुछ लोगों को लेके यमन रवाना हो, देखो क्या मामला है। तो मौला अली सिपाहियों को लेके जब यमन पहुंचे, अच्छा ये वही वाकया है कि जिसको बुनियाद बनाया जाता है गदीर खुम की, ठीक है। वो क्या बुनियाद है कि मौला अली ने जो ऐलान किया था मन कुंतु मौला फहाजा अली मौला, वो इसलिए किया था कि यमन में मुसलमानों के दो गुरुओं के दरमियान कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, तो लोगों ने मौला अली के खिलाफ कुछ कहना शुरू कर दिया था। तो रसूलुल्लाह ने कहा था कि मौला अली को बुरा ना कहो, ये सबके दोस्त हैं। ये वही वाकया है, लेकिन ये थोड़ा सा मिस इंटरप्रेट किया जाता है। वाकया जो है वो ये है कि जब उन लोगों से बात नहीं बनी तो मौला अली आए, मौला अली को जब देखा तो उनके जहन में यही हुआ कि ये भी पहले वालों की तरह है। खैबर में क्या हुआ था कि रसूलुल्लाह ने आलम दिया करते थे, जाते थे वापस आ जाते थे, जाते थे वापस। जब मौला अली को आलम दिया तो फतह हासिल करके लौटे। हर जगह तलवार की जरूरत नहीं होती, खैबर में तलवार की जरूरत थी, वो मतलब लातों के भूत थे, बातों से नहीं मान सकते थे। तो यहाँ पे ये वो मामला नहीं था। तो एक स्ट्रेटजिक हिकमत अमली होती है, आप सिर्फ मुजाहिद ही नहीं है, आप जो है वो मुबल्लिग भी हैं। मुबल्लिग एक अलग अंदाज रखता है, मुजाहिद एक अलग। मौला अली जब वहां पहुंचे सिपाहियों के साथ तो लोगों ने समझा कि ये भी वही है, उन पर पथराव शुरू कर दिया। बातचीत करने से पहले तो मौला अली ने फौरन अपने साथियों को रोका कि भाई तुम्हें कोई जरूरत नहीं है कोई जवाब देने की, ना तलवार से, ना नेजों से, ना तीर से, ना पत्थरों से, खामोश रहो। और काफी देर तक उनकी जो है संगबारी बर्दाश्त करते रहे, खून से लहू लुहान हो गए। और वो यमन के लोग जब मारते मारते थक गए तो वो परेशान, फिर उनके बड़े बूढ़ों ने चुप कराया, उनको रोका, कहने देख तो लो ये कौन लोग हैं, ये तो कुछ और मुझे नजर आ रहे हैं, हमें ये तो कुछ भी नहीं कह रहे हमको। तो गए माजरत की और कौन है कहाँ करें, हम वहीं से आए जहाँ से ये लोग आए। फिर उन्होंने इस्लाम का पैगाम पहुँचाया तो उनको बहुत अच्छा लगा कि वाकई हम तो नहीं समझ पाए थे पहले। तो वहाँ पे जो बड़े बड़े कबीले थे, कबीले हमदान, कबीले नखा, जो बड़े बड़े कबीले थे ये ईमान लाए। और इन ईमान लाने वालों में कौन लोग शामिल थे, मालिक अश्तर, कौन लोग शामिल थे, कुमैल बिन ज़ियाद, उजैर बिन उदई, उवैस क़रनी, क्या नाम है आप देखें। फकत मौला अली की इज्ज़त इंकिसारी सब्र और तहम्मुल की वजह से। अब जाहिर सी बात है एक ग्रोह को भेजा जाएगा वो नाकाम होगा, फिर दूसरे ग्रोह को भेजा जाएगा वो कामयाब हो जाएगा, तो मिसअंडरस्टैंडिंग और हसद और एक प्रोफेशनल जेलेसी वाली खुशियत तो पैदा होगी। अच्छा फिर माले गनीमत की तकसीम या कोई अमवाल की तकसीम थी, उन्होंने तोहफे तहाइफ दिए होंगे, वो उसकी तकसीम का मसला हुआ, जहर थे वो अब अली के हाथ में थी, तो लोगों ने इल्ज़ाम देना शुरू कर दिया। तो फिर रसूलुल्लाह ने उनको समझाया, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा प्रोपेगंडाइज करके ये कहा गया कि इसी वजह से गदीर का जो स्टेज सजाया गया था, हालांकि ऐसा नहीं था। मालिक अश्तर के जिनके बारे में मौला ने फरमाया कि तुमको मुझसे वही नस्बत है जो मुझको रसूलुल्लाह से थी, कितना बड़ा स्टेटस, कितना बड़ा। और मालिक अश्तर के बारे में तो कहा जाता है कि वाकई बहुत ही जिगरे वाले इंसान थे, इनिशिएटिव लेने वाले लोग, यानी कि मौला हुक्म दे तो वो काम करे, वो मौला की आंख का इशारा समझ जाते थे, मौला के दिल की बात समझ जाते थे कि मौला को फला चीज़ से तकलीफ हो रही है, अब हमें ये करना चाहिए, मौला इस चीज़ को पसंद नहीं करते भाई हटा दो। मालिक अश्तर उस टाइप, उनमें ये कुबैल बिन ज़ियाद भी थे, ये समझ लें नंबर टू समझ लें। मालिक अश्तर बिल्कुल सबसे आगे हुआ करते थे, डिसीजन लिया करते थे, लीडरशिप सभी इनके हाथ में थी, और उनके साथ साथ कुबैल बिन ज़ियाद हुआ करते थे। मतलब ये जो तीन चार अफराद हैं, कुबैल बिन ज़ियाद, उजैर बिन उदई, ये उवैस क़रनी, ये डिसाइसिव लोग हुआ करते थे। उवैस क़रनी के तो बहुत ज़्यादा आगे नाम नहीं आता, लेकिन महाराज ये भी जंगों में शामिल रहे हैं, लेकिन हर हुकूमत की आंखों का कांटा हुआ करते थे। कौन ये मालिक अश्तर, कुमैल बिन ज़ियाद, हुजर बिन उदय, इनके आपने तफसील तारीख में पढ़ी होगी, अभी तफसील थोड़ी सी आगे भी आएगी। तो ये उस जमाने के लोग हैं जब, अच्छा ये अब बताइए किस जमाने के, आखिरी दौर के, छः महीने पहले रसूलुल्लाह की शहादत से, उनकी वफा से 6 महीने पहले के लोग हैं। उन्होंने पूरा ना मक्की दौर देखा ना मदनी दौर देखा, लेकिन क्या लोग थे, क्या ईमान था इनका। जब रसूलुल्लाह की शहादत हुई तो ये तमाम लोग कहाँ शिफ्ट हो गए, कूफा, कूफे में मुसलमानों की कसीर तादाद हमने बताई थी मौजूद थी। अब वहाँ पे खलीफा स्वयं के ज़माने में वलीद बिन उकबा गवर्नर था, उसके रंग ढंगी निराले थे, शराब पी के जो नमाज़ें पढ़ाया करता था,
एक दफा शराब के नशे में फजर की नमाज दो की बजाय चार पढ़ाई और पीछे मुड़के कहा और पढ़ाऊं, मजा आया, मतलब इस तरह शराब के नशे में। तो लोग बड़े परेशान हुए कि भाई ये क्या, इट्स टू मच, इनफ इज इनफ। तो फिर मालिक अश्तर कुमैल बिन ज़ियाद और ये हुजर बिन उदय अवैसे करने ये सब गए, डेलीगेशन ये पूरा वफद गया, ये इनिशिएटिव लेने वाले लोग थे ना, बाद लोग तो डर रहे थे भाई हम कुछ नहीं कर सकते, ये जो है हाकिम शाम और खलीफा सुन की तरफ से मुतय्यन करदा शख्स, ये गए पहले खुद इसी से बात करने वाले थे ऊपर से बाद में वो पता चला कि उस वक्त भी नशे में, यानी इसका मतलब है 24 घंटे ये वो नशे में। तो उन्होंने कहा भाई ये तो इस काबिल नहीं है इससे बात की जाए, तो हाकिम शाम की तरफ चलते हैं, जिसने इसको अपॉइंट किया है। हाकिम शाम की तरफ गए तो उनका भी अंदाज यही था, उन्होंने कोई सुनवाई नहीं की, कोई नोटिस नहीं लिया, उन्होंने कहा कि आप चलते हैं हम डायरेक्ट डायलिंग करते हैं खलीफा सुहेम के पास चलते हैं। तो ये वलीद बिन मालिक अश्तर कुमैल बिन ज़ियाद हुजर बिन उदय और दीगर अफराद चले मदीने की तरफ। रस्ते में रब्जा नामी मुकाम में किससे मुलाकात हुई, अबू ज़र गफ़ारी से। पता चला कि वो वहाँ पे भी हालात का कमोबेश यही है, खुद अबू ज़र गफ़ारी को निकाला हुआ, जिला आवेदन किया हुआ। अब लोगों ने कहा कि हालात तो बहुत सीरियस है, कहेंगे बहरहाल हमने तो तहैया किया हुआ है कि हम आवाज़ तो उठाएंगे। अब ये पूरे लोग तकरीबन 40 की तादाद में हो गए लोग। अब ये खलीफा अव्वल के बेटे मोहम्मद बिन अबू बकर भी शामिल थे उसमें। अब ये पहुंचे खलीफा स्वयं के पास, उनको कहा तो उन्होंने भी कोई नोटिस नहीं लिया, कहेंगे नहीं तुम्हारी गलत फहमी है, ऐसा है वैसा है। फिर ये वफद आया मौला अली के पास, उन्होंने कहा कि भाई ये मामला है ये करें, कहेंगे ठीक है मैं समझाता हूँ। मौला गए समझाया तो खलीफा स्वयं ने कहा ठीक है मैं आपकी शिकायत दूर कर देता हूँ, तब्दील कर देता हूँ, फला ये वो, सेटिस्फाई कर दिया। वापिस आए तो मरवान बिन हकम ने कहा कि तुम लोगों से सख्ती से काम लो, ये बागी हैं इनको जो है वो तख्तेदार पे लटका दो, ये सब सुधर जाएंगे। उन्होंने एक खत लिख कर हमारे हाकिम शाम को लिख भेजा कि जैसे ये लोग तुम्हारे पास पहुंचे इनको कत्ल कर देना, और इनको ये कहा कि तुम लोग जाओ मैं निकाल दूंगा, मैं बरतरफ कर दूंगा, माजूर कर दूंगा वलीद बिन उकबा को। जब ये एक सहरा में पहुंचे तो पता चला घुड़सवार जो है बहुत तेजी से भागता हुआ जा रहा है, उसको रोका तो पहले वो घबराया, तलाशी ली, कुछ नहीं निकला। मैंने क्या बचा है, कहना सब सारी चीज़ों की तलाशी ले ली, फकत खाने का सामान और पानी बचा है, मिशकीजा, कहेंगे ये दोनों की तलाशी लो। तो मिशकीजा जब खोला तो उसमें जो है वो एक धात की नलकी थी, उस धात की नलकी को खोला तो उसमें खत था। किसी को तसव्वुर भी नहीं कर सकते कोई कि मिशकीजे के अंदर कोई खत होगा, तो उस खत में ये सब लिखा हुआ था और मरवान बिन हकम की स्टैंप थी उसमें। अब ये खत लेके वापस आए खलीफा सुलेमान के पास, भाई ये किसकी स्टैंप है, कहेंगे ये मेरी स्टैंप है लेकिन मैंने नहीं लगाई। उन्होंने कहा कि जब तुम इस मोहर पे काबू नहीं रख सकते तो आवाम पे क्या काबू रखोगे, या तुम्हारे मुंतजमीन कैसे तुम्हारे काबू में होंगे। और फिर वो बड़ा बलवा फसाद हुआ, मौला अली ने हसन हुसैन को भेजा किसी तरह कूल डाउन करें मसले को, रफा दफा करें, लेकिन हो नहीं सका। खुद मदीने के लोग काफ़ी जो है वो खिलाफ हो गए, और फिर जो है वो खलीफा सुहेम का इसी उसमें जो है वो इंतकाल हो गया। उसके बाद ये लोग आए मौला अली के पास, ये उन्होंने पहला इनिशिएटिव लिया था, ये अव्वलीन लोग थे मालिक अश्तर हुजर बिन उदय और कुमैल बिन ज़ियाद, जिन्होंने पहली मरतबा आके मौला अली से कहा था आपको खिलाफत लेनी चाहिए, आप ही डिजर्व करते हैं। तो मौला अली ने उनको समझा बुझा के भेज दिया, ऐसे नहीं मैं इस तरह नहीं खिलाफत ले सकता। जब मौला अली ने समझा बुझा के भेज दिया फिर दोबारा लोग आ गए कि हम क़यामत में आपका गिरफ्तार पकड़ेंगे अगर आपने खिलाफत नहीं ली, हालात बहुत ख़राब हैं और आपके अलावा कोई भी इस काबिल नहीं है। फिर मौला अली ने जो है वो खिलाफत ली। यही लोग ऐसी बातें मौला अली के साथ भी थे, मालिक अश्तर दस्तराज थे, कुमैल बिन ज़ियाद दस्तराज थे, तो लोगों ने एतराज़ करना शुरू कर दिया कि आपके साथ जो लोग हैं खलीफा सुहेम के आते हैं आप इनको तख्तेदार पे चढ़ाएं। तो उन्होंने कहा कि ठीक है पहले मेरी बेयत तो कर लो, मुझे खलीफा तो मान लो, जब मैं तमाम लोगों के नज़दीक गैर मुतफ़ तौर पर बगैर किसी इख्तलाफ के खलीफा तस्लीम कर दिया करवा दिया जाऊँगा तो फिर मैं हर किसी को उसके हिसाब से सज़ा दे सकता हूँ। खैर उन्होंने बयात नहीं की, हाकिम शाम ने और दीगर अफराद ने जो है जंग जमन जंग सफीन और फिर जंग नहरवान का जो है वो तूफान बर्पा किया, और अली ने इन्हीं लोगों की मदद से उनको एक एक करके निपटा। मौला अली की खिलाफत में आपको हैत नामी इलाके का गवर्नर बनाया गया कुमैल बिन ज़ियाद को, लेकिन शुरू से चलती रही। कुमैल बिन ज़ियाद कहते हैं कि मैं खुद हैरान था परेशान था ये किस किस्म के लोग हैं। अच्छा वो तो न्यू कमर थे ना, रसूलुल्लाह की शहादत से 6 महीने पहले तो ईमान लाए, अब वो लाके परेशान हो जाते थे भाई वो लोग हैं
जो बदर में शरीक हुए, खंदक में शरीक हुए, खैबर में शरीक हुए, ये वो लोग हैं जिनके बारे में हम सुना करते थे, अजीब लोग हैं। अच्छा, ये जंगे किसने जितवाई? इसी अली ने जितवाई, जो भी खली खिलाफत की मसनद पे बैठा है। अच्छा, इसी अली के खिलाफ ये लोग लड़ रहे हैं, कैसे लोग हैं? तो कमेंट्स इन ज़ियाद के बड़े कमेंट्स हैं, आप हिस्ट्री में जाके पढ़े तो वो कहते थे, मैं बड़ा हैरान परेशान हुआ करता था, ये किस किस्म के लोग हैं, किस किस्म की उम्मत है कि जिस शख्स ने उनको जंगे जितवाई और एक नाम उनका बुलंद किया, उसी के खिलाफ खड़े हो गए, हालांकि वो बेहतरीन कैंडिडेट है, उम्मीदवार है। बहरहाल मौला ने कुमैल बिन ज़ियाद को हैत नामी इलाके में गवर्नर बनाया। हाकिम शाम की शुरू से और हमले जारी थे, तो पता चला उनको कि हाकिम शाम की फौज हमला करने वाली है, तो ये अपने इलाके में हैत में किसी ने खबर दी कि जो वो है लश्कर क़िरगिज़िया नामी इलाके में मौजूद है। ये थोड़ा सा और कॉन्फिडेंस का शिकार हो गए, चले कोई मसला नहीं है, हम हैत में क्यों बैठे, हम दूसरे शहर में जाके अटैक करते, ऑफेंसिव वे में डिफेंस क्यों करें हम। तो 50 अफराद को उन्होंने अपने इलाके हैत में छोड़ दिया और खुद चले गए एक बड़ी फौज लेके क़िरगिज़िया। वहाँ जाके देखा तो वहाँ तो मौजूद ही नहीं है वो लोग, जैसे खालिद बिन वलीद ने जंगे ओहद में पहाड़ी के पीछे से हमला कर दिया था, वो घूम कर इन्होंने हैत पर हमला कर दिया। इस बात में मौला अली ने बहुत ज़्यादा इनकी तंबीह सरजनिश की थी। ख़त है मकतूब नंबर 61 नजर बलागा में कि तुमने अपना मस्कन, अपना मरकज क्यों छोड़ा, तुम्हें चाहिए था कि वहाँ रहते और वहाँ पे लोगों को जिम्मेदारियाँ देते और वहीं पे तो उसका मुकाबला करते। यहाँ से हमें अंदाज़ा होता है कि मौला अली अपने साथियों के साथ नरम तो थे लेकिन सख्त मुहासिबा भी किया करते थे। कुमैल बिन ज़ियाद, मीसम तम्मार, हबीब इब्ने मज़ाहिर और दीगर अफराद की तरह वो ख़ास लोग हैं जिनको मौला ने ख़ास किस्म की तालीम दी हुई थी, हर किसी को वो उलूम नहीं दिए थे। इल्म ग़ैब जैसे हमने बताया आपको, मिसम तम्मार को, हबीब इब्ने मज़ाहिर को और दीगर लोगों को, इस तरह इनको भी दिया था। कुमैल बिन ज़ियाद मौला अली के साथ कूफे की गली में गुजर रहे थे नमाज फजर के वक्त, ये ज़रा पहले, तो एक घर से बड़ी खूबसूरत खुश अलहानी के साथ कुरान पढ़ने की आवाज़ें आया करती थी, एक शख्स पढ़ा करता था। तो कुमैल बिन ज़ियाद जो है वो अक्सर मौला से कहा करते थे, मौला देखिए कितनी खूबसूरत आवाज़ है, क्या किरत है, क्या अंदाज़ है, कितना खुलूस है इस आवाज़ में, बड़ी तारीफ है। तो मौला कहते थे कि मैं इस शख्स के बारे में तुमको बाद में बताऊँगा, बस ये कह के आगे बढ़ जाते थे। तो जंगे नहरवान हुई, जंगे नहरवान में लाशों के पास से गुजर रहे थे मौला अली कुमैल बिन ज़ियाद की तरह के साथ, कहेंगे इस शख्स को पहचानते हो? जब कुमैल बिन ज़ियाद ने गौर से देखा तो पता कि ये वही कारी कुरान है जिसकी आवाज़ें सुना करते थे कूफे की गलियों में, मस्जिद की तरफ जब जाया करते थे, कहेंगे मौला ये तो वही शख्स है, कहना हाँ ये वही शख्स जिसकी तुम तारीफ किया करते थे, ऐसे कुरान पढ़ने का क्या फ़ायदा कि जो इंसान को फ़ायदा ना दे सके। खुद रसूलुल्लाह की हदीस है ना कि कुछ लोग ऐसे होंगे जिनकी किरत के सामने तुम अपनी किरत हेज समझोगे, जिनकी नमाजों के सामने तुम अपनी नमाजें हेज समझोगे, लेकिन कुरान उनके गले से नहीं उतरेगा और वो दीन से इस तरह निकल जाएंगे कि जैसे कमान से तीर निकलता है, ये खवारिज। तो ऐसी किरत का, ऐसे फरफर कुरान पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं कि जिस लहजे में, जिस ज़बान में अली की विलायत और अली का तवल्ला यानी अली की मोहब्बत का इकरार ना शामिल हो। तो कुरान पढ़ने के लिए ज़रूरी आपके अकायद ठीक हो, अकायद ठीक होंगे तो कुरान आपको वो देगा जो उसको देना चाहिए। असहाबे सर्रीन में से हैं मौला ने इनको दुआए कुमैल, बहुत मशहूर है हमारे यहाँ, शब जुमा पढ़ी जाती है, सिखाई। बुनियादी तौर पर ये दुआए खजर है और एक दफ़ा मौला अली ने बसरे में लोगों के सामने खड़े होकर ये कहा कि लोगों तुम दुआए खजर क्यों नहीं पढ़ते, दुआए खजर पढ़ा करो। फिर उन्होंने ये भी बताया कि शब जुमा पढ़ो, नीम शाबान पढ़ो 15 शाबान को, और किसी भी वक्त पढ़ो, ये तुम्हारे ऊपर से बुराइयाँ, तुम्हारे अंदर से हसद और तुम्हारी तमाम मुसीबतों को दूर कर देगी। ये कहकर मौला अली खामोश हो गए, लोग चले गए। अब आप देखिए कुमैल बिन ज़ियाद अभी ख़ास लोगों में थे ना, तो ख़ास लोग तो एक्स्ट्रा टाइम चाहते हैं, ख़ास लोग जो है वो ख़ास गुरबत चाहते हैं। सब चले गए तो खामोशी से मौला अली के पास पीछे से आए, कह लेंगे मौला मुझे दुआ तालीम कर दीजिए, मैं फ़कत सुनना नहीं चाहता, तालीम कर दीजिए। जैसे हम लोग हैं, कितने लोग हैं दुआ कुमैल को समझ के पढ़ते होंगे, उनको तो उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ पढ़ना और सुनना नहीं चाहता, मुझे तालीम कर दीजिए और मैं चाहता हूँ कि ये दुआ लोगों की जिंदगियों में दाखिल हो जाए, यानी आप मुझे सिखाएं, मैं लोगों को सिखाऊं।
तो मौलाना ने उनको बहुत जिसे कहते हैं कि शाबाश दी और उनके लिए दुआ फरमाई कि अल्लाह तुम्हें हर मुसीबत से दूर रखे। फिर तालीम की और पूरी उन्होंने दुआ लिखी, यानी तशरीह और तौजीह और तमसील तमाम चीज़ों के साथ पस मंजर के साथ फिर लोगों को तालीम देना शुरू की। अब हमने देखो कि कुछ लोगों को आप देखते हैं फिक याद आ जाते हैं, फिक के टीचर हैं भाई, कुछ लोगों को देखते हैं हमें कुरान भी याद आ जाता है भैया कारी कुरान है, कुछ लोगों को जाकिर भी जाकिर है। तो जहाँ भी लोग कुमैल को देखते हैं उनको दुआ कुमैल याद आ जाती है। अच्छा ये वही शख्स है जो लोगों को जो है वो दुआ कुमैल दुआ खजर सिखाता है, तो फिर लोगों ने दुआ खजर की बजाय उसको दुआ कुमैल कहना शुरू कर दिया। वो दुआ जो कुमैल लोगों को बताता है सिखाता है, दुआ कुमैल को नहीं सिखाई थी, दुआ पहले से मशहूर थी दुआ खजर के नाम से, लेकिन कुमैल उस दुआ के स्पेशलिस्ट बन गए थे, एक्सपर्ट बन गए थे। लोग उनको देख के दुआ कुमैल को जहन में लेते थे, वही शब्द जो दुआ कुमैल सिखाता है। तो फिर आपने जो है लोगों को दुआ कुमैल सिखाना शुरू की और अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे पास अब तक मौजूद है। कहते हैं कि मौलाना की शहादत के बाद 40 साल तक ये रूपोश रहे, 40 साल बहुत बड़ा अरसा होता है, 40 साल की उम्र में ये रूपोश हुए, 80 साल तक रूपोश रहे, किसी को नहीं पता चला ये कहाँ गए। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि गालिबन इब्ने ज़ियाद ने अपनी जेल में इनको रख लिया था और वहाँ पे इनका नाम कुमैल नखई नहीं बल्कि कुमैल हमदानी पड़ गया था, क्योंकि हमदान और नखई दो कबीले हैं यमन के, एक साथ एक दूसरे की सपोर्ट में रहा करते थे। तो इसलिए लोगों के जहन से ये महव हो गया कि ये कुमैल इब्ने ज़ियाद वो नखई हैं, इब्ने ज़ियाद नखई या फिर हमदानी। और आपको मालूम है कुमैल ये जो हज्जाज बिन यूसुफ था ये इससे पहले इब्ने ज़ियाद था, इनकी जेलों में लाखों अफराद, खुद फ़कत हज्जाज बिन यूसुफ की जेल में 50,000 मर्द और 30,000 औरतें बगैर छत के रहा करते थे कि गर्मियों में शदीद गर्मी और सर्दियों में शदीद सर्दी, इतनी ज़्यादा गर्मी, इतने ज़्यादा चेहरे झुलस जाते थे कि एक औरत अपने बच्चे से मिलने आई तो कहते ये तो मेरा बच्चा नहीं है, ये तो हबशी है, मेरा बच्चा तो घोड़ा था, ये तो हबशी गुलाम रखता है किसी अफ्रीका का। तो उसने फिर अपना एक बर्थ मार्क दिखाया माँ को, कहने लगा माँ मैं तेरा ही बेटा हूँ लेकिन इस धूप की वजह से मेरा चेहरा झुलस गया। बहरहाल बड़े उसने जुल्म ढाई इब्ने ज़ियाद ने भी और इसने भी। मौला की शहादत के बाद हालात खराब हुए, शियान अली पे जमीन तंग हुई, फिर करबला का वाकया हुआ। अच्छा करबला के वाकये में भी इनका नामो निशान नहीं मिलता, मिसम तम्मार का मिलता है हमें जो है वो, मालिक अश्तर का मिलता है हमें, उनका मिलता है मुख्तार सख्ती का और दीगर लोगों का, सलमान बिन सर्द का मिलता है जिनको जो है वो कैद में रखा गया। तो बहरहाल कुछ लोगों का है कि ये इब्ने ज़ियाद की गालिबन कैद में थे। अच्छा किसी तरह वो छुट गए कैद से और उसके बाद जो है वो हज्जाज बिन यूसुफ आया। हज्जाज बिन यूसुफ जो है शायद जिसके बारे में शायद क्या जिसके बारे में उमर बिन अब्दुल अजीज ने कहा था दुनिया जहाँ के लोग अपना अपना खबीस उठा के ले आए और हम अपना खबीस हज्जाज को पेश करें तो हमारा खबीस दुनिया के तमाम खबीसों में भारी होगा। ये किसका जुमला है? उमर बिन अब्दुल अजीज़ का। इतना जालिम बादशाह, इतना सफाक बादशाह था। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने जो है वो इनके घर की औरतों को और इनके कबीलों को कैद कर लिया और हर किस्म की कारोबारी बंदिश लगा दी इनके कबीले पे। तो जाहिर सी बात है माशी तंगी का शिकार हुए, तो बेचारे रूपोशी से निकल कर सामने आए। 82 साल इनकी उम्र थी, आप अंदाज़ा लगा लिए। अच्छा 80 साल की उम्र में उन्होंने हज्जाज के खिलाफ क़याम किया था। हुआ यह था कि हज्जाज बिन यूसुफ ने एक शख्स को भेजा फौज बना के तुर्की, जाओ वहाँ जाके लड़ो। वो लड़ने लगे, फतवाहत हुई, लेकिन जाहिर बात है सिपाही सिपाही एक वक्त तक लड़ता है फिर थक जाता है। उन्होंने कहा भाई हमें चंद महीने का रेस्ट दिया जाए। जब हज्जाज बिन यूसुफ को लिखा तो हज्जाज बिन यूसुफ ने पलट के कहा कि तुम पे भी लानत और लश्कर पे भी लानत। वो बड़ा गुस्से में आ गया और बिभर गया और लश्कर को बताया कि ये जवाब आया हज्जाज बिन यूसुफ की तरफ से। तो लोगों ने कहा हम तो इसके खिलाफ जो है वो जिहाद करेंगे, क़याम करेंगे। तो उसने पूरा लश्कर लिया, उस लश्कर में कुमैल बिन ज़ियाद भी शामिल हो गए। हालांकि वो लश्कर मजहबी एतबार से हज्जाज बिन यूसुफ का हम मजहब था लेकिन जो हज्जाज बिन यूसुफ के खिलाफ था बहरहाल जालिम के खिलाफ था, आप भी शामिल हो गए। और हज्जाज तो इंतजार में था किस तरह कुमैल बिन ज़ियाद को जो है मैं पकड़ूं। तो इनके घर वालों को कबीले वालों को जब जिंदान में कैद किया तो कुमैल बिन ज़ियाद खुद फिर आ गए सामने कि मेरी वजह से मेरे घर वालों कबीले वालों को क्यों तंग कर रहे हो। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा सामने आने पर अब भी तेरे पास वक्त है, अभी भी तू अली से बराअत का ऐलान कर, मैं आज तेरी जान बख्शी कर देता हूँ। लेकिन कुमैल बिन ज़ियाद ने जवाब क्या दिया? जवाब तो ये होना चाहिए था कि बस जिसके हाथ में बैत कर ली और मैं अली के मानने वाले में से हूँ, दैट्स इट।
देखा जाए तो ये जवाब एक तासुब पे मबनी हो जाता है। एक आपने पार्टी ज्वाइन कर ली, ज्वाइन कर लिया, वो गलत हो सही हो, आप कैसे कैसे, उन्होंने जवाब क्या दिया, उन्होंने जवाब ये दिया तू मुझे अली से बेहतर शख्स ला के खड़ा कर दे मेरे सामने, मैं उसकी बात कर लेता हूँ। तू अली से बेहतर राह मुझे दिखला दे, मैं उस राह पे चल पड़ता हूँ। कुछ कोई जवाब नहीं दे सका, कोई जवाब था ही नहीं, कोई बेहतरीन शख्स था ही नहीं। तो बात अली और गैर अली की नहीं है, बात है हक की, बात है बेहतरीन तरीके की, जो बेहतरीन तरीका होगा उसकी तरफ मैं जाऊंगा, उसकी तरफ मैं लब्बैक कहूंगा। अब मैं क्या करूं, कोई और तरीका, कोई और शख्सियत है ही नहीं। मगर ये वो वाकयात हैं, ये कुमैल की जो है वो कुर्बानियाँ हैं जो हमें अपने जहन में रखनी चाहिए, और इन कुर्बानियों को जहन में रखते हुए ज़्यारत कुमैल बिन ज़ियाद पढ़ें, और कोशिश करें कि जब ज़्यारत पढ़ें तो उसको उर्दू तर्जमा भी पढ़ें, ताकि जो उनके कारनामे अमूमन, उनकी खसूसियात अमूमन इन्हीं ज़्यारात में, इन्हीं दुआओं में मौजूद होती हैं, तो वो भी आपको जो है वो समझ में आए और रूहानियत जो है वो आपकी परवान चढ़े। दीगर असाब कुमैल बिन ज़ियाद के अलावा दीगर असाब की खबरें वहाँ मौजूद हैं, मुख्तसर सा तारुफ हम करवाएंगे, क्योंकि अमूमन इन लोगों की ज़्यारत नहीं करवाई जाती है। अब जाके उनको कहेंगे तो अब वो बेचारे परेशान हो जाएंगे, भाई ये कौन सी नई ज़्यारत है आप लोग निकाल के लिए। लेकिन ये बहरहाल किताबों में मस्कूर है, मनकूल है, इंशाल्लाह हालात ठीक होंगे और हमारा जोश ईमानी जो है वो बढ़ेगा और हम थोड़ा सा ऑर्गेनाइज इंशाल्लाह बनेंगे। तो जैसे हमने बताया था कि वादी इस्लामी अली काजी बहुत ही मशहूर शख्सियत है, लेकिन उनकी खबर पर नहीं आते, इमाम खुमैनी के कोई के उस्ताद, लेकिन लोग भी नहीं आते, हम पाकिस्तानियों की बात कर रहे हैं, ईरानी और दीगर अफराद आपको मिलेंगे। तो इंशाल्लाह ये असाब जो कि कुमैल बिन ज़ियाद की ज़री कुमैल बिन ज़ियाद के रोज़े के आसपास मौजूद हैं, मैं उनको भी आप देख सकते हैं। अदी बिन हातिम, हातिम ताई के बेटे, आप मौला के साथ जंग सिफिन में रहे और जंग सिफिन में इनके तीनों बेटे काम आ गए, तरीफ, तारिफ और तुरफा, तीन बेटे थे इनके, जंग सिफिन में तीनों जो है वो शहीद हो गए। जब इनको पकड़ के लाया गया हाकिम शाम के दरबार में, तो हाकिम शाम ने इनसे तंजिया लेजे में कहा तुम्हारे तुरफात कहाँ है, यानी तुरफात यानी तुम्हारे तीनों बेटे, यानी तारिफ, तरीफ और तुरफा। तो उन्होंने क्या जवाब दिया, देखिए जवाब सुने, आदमी जब गुफ्तगू करता है तो बेहतर है कि उसका अकीदा भी जाहिर हो जाए। उन्होंने ये नहीं कहा कि जंग सिफीन में मारे गए, उन्होंने कहा कि जंग सिफीन में अली की हम रकावी करते हुए मारे गए, मौला अली के साथ दे तो तुम पहचान जाओ मैं किस नजरिए का हामिल हूं। अब हाकिम शाम ने एक और तंज फेंका, कह लेंगे अली ने इंसाफ नहीं किया, अली ने इंसाफ नहीं किया, तेरे बेटों को मरवा दिया और उनके बेटे हसन हुसैन अभी तक जिंदा है। अब अदी बिन हातिम का जवाब सुनिए, हम आप हो तो कहेंगे हाँ देखो ये लोगों को फंसवा देते हैं और हमें जो है हमें फंसवा देते हैं खुद। अदी बिन हातिम का जवाब दिया, क्या जवाब दिया, तुमने बिल्कुल ठीक कहा, अली ने इंसाफ नहीं किया, खुद शहीद हो गए, मैं अभी तक जिंदा हूं, अली शहीद हो गए और मैं अभी तक जिंदा हूं, उसने तो मुझे उनके साथ शहीद हो जाना चाहिए, मैं क्यों जिंदा हूं, अली ने वाकई इंसाफ नहीं किया। तो ये वो जवाब था जो हदीब बिन हातिम ने दिया, वो परेशान हो गया। इसी तरह अब्दुल्ला बिन आफीफ बाई आंख जंग जमल में जया हो गई और दाई आंख जंग सिफीन अंधे नाबीना। अच्छा अब आदमी नाबीना हो जाए, नाबीना क्या हो जाए, आदमी को शुगर हो जाए, ब्लड प्रेशर हो जाए, घर बैठ जाता, महफिल नहीं जाना, मस्जिद में नहीं जाना, मदरसे नहीं जाना, नहीं हमें जो है बीमार हो गए, 40 साल हुए नहीं आपकी जो है वो हड्डियाँ दर्द करना शुरू कर देती हैं, बेटी तुम घर संभाल लो, ये कर लो, कर लो, दोनों आँखें जाया। बुढ़ापे में इब्ने ज़ियाद ने सिपाहियों को भेजा, घर पर धावा खोल दिया, एक बूढ़ा शख्स नाबीना शख्स क्या करेगा, हम आप तो हाथ पैर जोड़ेगा, मैं अंधा हूं नाबीना हूं, हमारे यहाँ तो ना भी हो तो भी लंगड़ा हूं, कुछ पैसे दे दो, तो अंधा हूं नाबीना हूं मुझे माफ कर दो, मुझसे क्या झगड़ा तुम्हारा, मैं तुम्हारा क्या बिगाड़ लूंगा। यकीन कीजिए जब फौजी आए, मतलब जैसे कहते हैं ना कि इमाम के मानने वाले और इमाम के अहले बैत ऐसे ही हुआ करते हैं, मुस्लिम बिन अकील ने भी यही किया ना, ये भी निकल आए तलवार हाथ में लेके, नाबीना नजर कुछ नहीं आ रहा, वो इधर उधर, उनकी बच्ची बेटी पीछे से चीखने लगी, बाबा इधर, बाबा उधर, बाबा हम, हमारी बच्ची हो तो क्या कहेगी, बाबा बाहर ना निकले, बाबा मारे जाएंगे, बाबा पतल हो जाएंगे, वो बच्ची गाइड कर रही है बाबा सीधे हाथ की तरफ, दुश्मन आपका सीधे हाथ में, बाबा जरा आगे देखिए, बाबा उल्टे हाथ में तीर आ रहा है, बच्ची पीछे चीखती रही और आप यानी अब्दुल्ला बिन आफीफ उसी तरह उसी हिसाब से तलवार चलाते रहे,
जब तक शहीद नहीं हो गए। मुझे कहते ना कि कहां ऐसी बेटियां, कहां ऐसे बाप, कहां ऐसे खानदान, अब कहां मिलते। हम तो छोटे छोटे बहाने ढूंढते हैं, यहां इतना बड़ा बहाना, अंधा है आदमी। और बेटी ये नहीं कह रही, रो नहीं रही कि बाबा मारे जाएंगे, बेटी इनकरेज कर, हौसला अफजाई कर रही। बाबा सीधे हाथ में देखिए, बाबा उल्टे हाथ में देखिए, बाबा देखिए सामने से तीर आ रहा, बाबा देखिए इधर, बाबा उधर। और जब तक वो शहीद नहीं हो गए वो लड़ते रहे। ये वो लोग थे मौला अली के जिनके बारे में मौला ने कह दिया था। इनको कहते हैं शुरतुल खबीस, इन लोगों को जो मौला अली के हमरकाब हुआ करते थे। शुरता कहते हैं पुलिस मैन, सिपाही को। खमीस कहते हैं, असल में पांच हिस्से होते हैं, कल्ब लश्कर है, मुकदमा है, मैसरा है, मैमना है, ये पांच वो होते हैं इनके। तो ये एक खुद बाय इटसेल्फ जो ग्रुप था, ये खुद एक फौज हुआ करता था। उसने कसम खाई थी कि जब तक हमारी लाशें नहीं गिरेंगी मौला अली तक कोई नहीं पहुंचेगा। तो ये लोग उनमें शामिल थे, इनकी जो है वो जन्नत की जमानत मौला अली ने दे दी थी। सहल बिन हनैफ गवर्नर बसरा, इनके बारे में आप नजल बलागा में पढ़ते रहते हैं, मकतूब इनके बारे में मौजूद है। उस्मान बिन हनैफ, ये भी सहल बिन हनैफ के जो है वो भाई थे। आहनफ बिन कैस, इनके बारे में कहा जाता है सबर और बुर्दवादी में बहुत ज्यादा आगे थे और बहुत ज्यादा इस इंकसारी का पैकर थे। खब्बाब बिन अर्थ, ये बहुत ही पुराने सहाबी थे, बदरी सहाबियों में इनका शुमार होता था और रसूलुल्लाह के बाद अली के असहाब में भी इनका शुमार हुआ। फिर ये और असहाब जिनकी तफसील अभी हम मस्जिद नहीं जा सकते, हमें आज इतराफ़ मस्जिद कूफा मुकम्मल करना है और फिर जो है बारहवें दस में बारहवें इमाम की फेवरेट मस्जिद मस्जिद सहला की तरफ भी जाना है। तो अब्दुल्ला बिन यक्तर, सलीम बिन कैस इलाली, नसर बिन मजाहिम, अब्दुल्ला बिन अबी रफी और अब्दुल्ला बिन औफा, ये वो मौला अली के असहाब हैं जो आपको उसी कब्रिस्तान में सवैया नामी कब्रिस्तान में मिल जाएंगे। अब आइए अली के एक और फेवरेट, अली के बहुत ही मुकद्दस, अली के बहुत ही चाहने वाले मीसम तम्मार के, जिनका नाम आते ही आदमी की आंखों में नमी आ जाती है। कर्बला में मौजूद नहीं थे और इमाम हुसैन के साथियों में नहीं थे, लेकिन जो उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं कर्बला से चंद ही दिनों पहले, 10 दिन पहले, और कहते हैं कि मौला के कर्बला वारिद होने से 10 दिन पहले इनकी शहादत हुई है। मीसम तम्मार कहते हैं कि जब आप हन्नाना और कुमैल बिन ज़ियाद की ज़ियारत से फारिग हुए, बस में बैठ के अब आप जा रहे हैं कहाँ, मस्जिद कूफा। जब आप पहुँचेंगे तो डायरेक्ट मस्जिद कूफा आप उतर नहीं सकते, वहाँ पे कोई बस स्टैंड या ऐसा एरिया नहीं है। मस्जिद कूफा से पहले मीसम तम्मार का रोज़ा है और मीसम तम्मार के साथ एक ग्राउंड है, वहाँ पर आपको गाड़ी पार्क करनी होती है, नहीं बस आपकी पार्क होगी, आप उतरेंगे तो आपको सबसे पहले जो है मीसम तम्मार पे हाजिरी देनी है। कहते हैं बिल्कुल इनका लोकेशन ऐसी है जैसे करबला में इमाम हुसैन की कब्र मुबारक पे जाने से पहले किसकी खबर पे जाना पड़ता है, बिल्कुल जो है हबीब इब्ने मजाहिर की खबर पे जाना पड़ता है। इसी तरह मीसम तम्मार की जो है खबर पे जाना पड़ता है। उसके बाद आप जो है वो आगे की तरफ बढ़ते हैं और सामने जब आप खड़े हों मीसम तम्मार की खबर पे, तो सामने जो है वो आपको नजर आएगा मुस्लिम बिन अकील का गुंबद। कहते हैं कि मीसम तम्मार और मुस्लिम बिन अकील का गुंबद और उसके दरमियान की राहदारी बिल्कुल बैनुल हरमैन की तरह है, मौला अब्बास इमाम हुसैन के, और बिल्कुल उतना ही तकरीबन रास्ता है और वही जो है वो माहौल है, वही चहलकदमी करते हुए आदमी अपने आप को जन्नत में महसूस कर रहा होता है। तो मीसम तम्मार अपने खजूर के दरख्तों के साथ वहाँ मौजूद हैं और खजूर का दरख्त भी कहता है कि मैंने अभी तक तेरा साथ नहीं छोड़ा, तू तने तना था, मैं दरख्त का तना था, तूने जो है वो कसम खाई थी तन मन धन जो है वो लगा दूंगा लेकिन मौला से बरात नहीं करूंगा, मैं भी जो है वो कसम खा के बैठा था, मैं भी तेरे साथ तन मन धन की कुर्बानी दूंगा। तो दोनों ने दुश्मन का मुकाबला सीना तान के किया। मीसम तम्मार के जब मरकजी गेट पर आप दाखिल होते हैं, अंदर जाते हैं तो दीवार एक सुतून है, उस पर पांचवें इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की हदीस मौजूद है। साले बिन तम्मार, मुझे तुमसे और तुम्हारे बाप से शदीद मोहब्बत है। आपके बेटे थे मीसम तम्मार, कौन साले, तो क्या ही खूबसूरत, क्या ही मुकद्दस खानदान के बाप भी पाको पाकीज़ा, उससे भी मोहब्बत का इजहार, बेटा भी पाको पाकीज़ा, उससे भी मोहब्बत का इजहार। ये देखिए बिल्कुल बैनुल हरमैन, आप मीसम तम्मार के रोजे पे पुश्त करके खड़े हो तो ये बिल्कुल इस तरह का खूबसूरत सा गुंबद मुस्लिम बिन अकील का, और उसके सामने जो है वो मुख्तार सकफी का
जो है वो गुंबद नजर आ रहा है आपको, और बिल्कुल वॉकिंग, अब तो वो शटल सर्विस शुरू हो गई है, लेकिन वो अक्सर लोग जो है वो वॉक करके जाते हैं, जब वॉक करके वहाँ पहुँचते हैं तो पहले बैत अली और उसके बाद मस्जिद कूफा नजर आती है। आप बनी असद से ताल्लुक रखते थे, मौला अली ने आपको खरीद के आज़ाद किया, और जब आज़ाद किया तो पूछा तुम्हारा नाम क्या है, तो उन्होंने कहा मेरा नाम सालिम है। अच्छा, रसूल ने तो मुझे खबर दी थी कि तुम्हारा नाम मीसम है, तो उन्होंने कहा शर्मिंदगी से, हाँ आपने सही कहा, मेरे माँ बाप ने मेरा नाम जो है वो मीसम रखा है, कहना बस पुराना नाम ही अच्छा अच्छा है, बेहतर है। और फिर ये खजूरें बेचते थे, तो तमर कहते हैं खजूर को अरबी में, तो इनका नाम तम्मार जो है वो पड़ गया। इसका एक वाक़ा भी आपने सुना होगा। अच्छा, मौला अली इस वाक़े के बाद खलीफा थे, जब बाद में खलीफा हुक्मरान हो, खलीफा हुक्मरान क्या हो, थोड़े से पैसे आ जाएँ, गाड़ी अच्छी आ जाए, एक अच्छा घर हो जाए, तो हम अपने गरीब रिश्तेदारों को थोड़ा डिस्टेंस पर रख दें, कि ज़रा सा फासला रख के बात करें। तो मौला अली टहलते हुए बाजार कूफा पहुँचे, वहाँ पर मिसे में तम्मार बैठे हुए, कहेंगे मुझे नमाज़ पढ़नी, कहना कोई बात नहीं, जाओ मैं तुम्हारी जगह बैठा हूँ। मौला अली बैठ गए उनकी जगह पर, किसकी जगह, मिसे में तम्मार के बैठे। तो एक शख्स आया, कहेंगे एक दरम के खजूर मिलेंगे, कहेंगे हाँ मिलेंगे, कहेंगे कितने मिलेंगे, कहें जितनी तू लेके जाता है। तो उसने कहा अच्छा, ये तो, उन्होंने कहा कि ये तो बड़ा अजीब शख्स है, इसको मैं बेवकूफ़ बना दूंगा, कोई मसला नहीं है। तो उसने कहा कि मौलाना ने कहा कि तू रख दे दरहम सामने, और जितनी तू खजूर लेके जाते उठा के ले जा, होता है ना सब्जी की फिर फल की दुकान पे जाए उसको रेट मालूम ही नहीं होते, और जो है वो उसको समझ में नहीं आता मैं क्या दूँ। उन्होंने कहा आपको मालूम है, आप खुद ही अपने हिसाब से ले लें। तो मौलाना ने कहा तू अपने हिसाब से ले ले जितने तू लेके जाता है। तो कहने ये तो खोटा सिक्का है, नंबर एक नंबर, तो अगर सही भी सिक्का होता तो मैं ज़्यादा लेके जाऊँ ताकि जो है वो बेवकूफ़ बना सकूँ, नाऊज़ बिल्ला। पता था मौला अली है, घर गया और अपनी सौजा को, सौजा जो है वो मुहब्बे अली थी, तो कहेंगे तुम बड़ी मानने वाली हो, तुम समझती हो बड़े जहीन और फतीन और वो हैं, सलूनी का मेम्बर संभाले हुए, बेवकूफ़ बना के आ गया हूँ मैं उनको, नाऊज़ बिल्ला। कहें क्या कैसे बना, खोटा सिक्का दिया, और सही भी दिया होता तो मुठ्ठियाँ भर भर के लाया हूँ, झोली भर के लाया हूँ, और उनको पता ही नहीं, खजूर का भाव नहीं मालूम उनको, तो सल्तनत क्या चलाएंगे वो। इस तरह बढ़ के मारने लगा, तो उसकी बीवी ने कहा कुछ भी हो तू मौला को बेवकूफ़ नहीं बना सकता। और उन्होंने कहा मैंने तो बना दिया, बहरहाल ये लेके मुंह में खजूर डाली तुम। अच्छा, इस दौरान जो है हजर वो आगे भी समय तमार कह लेंगे मौला क्या बिजनेस किया कोई या दोस्ती यारी में दे दिया ऊँट तो तकसीम किए थे आपने, हम होते नहीं डर के जा रहे होते, इस तरह ऊँट दे दिए थे, खजूर पूरा ठेला कोई दुकान ना दे दे। चले जी मौला कुछ बिजनेस करना, हाँ बिजनेस किया ये है दिरहम, और खजूरें लेके गया वो। मौला ने जब खजूर दिरहम उठाया, मौला ये क्या, ये तो खोटा है। चले खोटा है तो फिर खजूर बिगड़ गई होंगी। तो वो आया वापस, अब वो वापस आया मुँह बनाते वक्त कहेगा मैं अदल अली के अदल पर जो है ज़र्ब लगाऊंगा, अली आप बड़ा इंसाफ करते हैं, बड़े खलीफे हैं, आपने कड़वी खजूरें दे दी, कहना तूने भी तो खोटा सिक्का दिया था। तो उसको जब समझाया वो बहुत शर्मिंदा हुआ। तो मौला अली नाउज बिल्ला जो है वो किसी धोखा नहीं खाते, और वो दरगुजर कोशिश से काम लेते हैं कि देख सके कि वो बंदा जो है ईमान के किस दर्जे पे है, वो अपनी जन्नत खोकर जहन्नम लेके चला जाए तो मौला का क्या कसूर। कहते हैं कि एक दिन उनका बिजनेस नहीं हुआ, किसका, मीसम का, फकत पूरे दिन एक दिरहम, आदमी कैसा मुंह लटक जाए कुछ भी ना मिले तो वो बस एक दिरहम मिल जाए तो कैसा चेहरा अजीब सा हो जाता है। लेकिन महाराज उन्होंने सबर किया, तो उन्होंने कहा मौला अली ने मीसम तुझे मालूम है कि आज पूरे दिन इस कूफे शहर में फकत एक दिरहम हलाल का आया था और वो भी तेरे हिस्से में आया। अगर हम समझते हैं कि मीसम को वो दिरहम भी ना मिलता तो मौला की जो जियारत हो रही थी, अभी आपने लेक्चर सुना, अगर ये भी ना मिलता तो जो मौला की जियारत हो रही थी वो काफी था, वो भी जो है वो लेके चले जाते जंगी कमालात। अच्छा, आप मौला के असाब पे थोड़ी सी वो करें, दिक्कत करें, रहमत करें, तो फकत ये जंगजू सपाही नहीं हुआ करते थे, ये बाकायदा एक इनके स्टूडेंट और तालिब इल्म भी हुआ करते थे। शुरतुल खमीस, हमने बताया कि ये उन लोगों में शामिल थे, और हर वक्त जो है वो मौला अली के साथ साथ रहा करते थे कि हम जो है आपके साथ हैं, जब भी कोई मसला होगा हम आगे होंगे, चाहे जंग हो चाहे अमन हो। असहाब इसरार कहते हैं इनको खबरें दी हुई थी, और ये जो है लोगों को वो खबरें बताया करते थे, बाज़ औक़ात कुछ ऐसे लोगों को बताया करते थे जो हजम नहीं कर सकते थे तो वो परेशान हो जाते थे। अच्छा, एक दफ़ा मौला अली ने इनसे कहा कि
मिशन, एक वक्त आएगा कि इब्ने ज़ियाद तुझे मुझसे बराअत के लिए कहेगा, तो तुम क्या करोगे? उन्होंने कहा कि मौला मैं हरगिज़ ऐसा नहीं करूँगा। उन्होंने कहा तुम्हें मालूम है अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तुम्हारे साथ क्या होगा? क्या होगा कि तुम्हारे हाथ पैर काटे जाएंगे, तुम्हारी जबान काटी जाएगी, तुम्हें सूली पे लटकाया जाएगा, तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। तो इब्ने तमाम ने कहा कोई बात नहीं मौला मैं सब्र कर लूंगा, तो फिर इस तरह तो मेरे साथ जन्नत में होगे तुम, क्या खुशखबरी दी, अगर तुमने ऐसा किया तो फिर तुम मेरे साथ होगे, तुम बिल्कुल घबराओ मत। इमाम हुसैन ने भी बतला दिया था कि देखो ये फला फला है, तो मौला जी ने भी इनको बतला दिया था कि अगर तुम्हारी शहादत ऐसी होगी और तुम शहादत पे साबिर हो शाकिर हो तो बस इंशाल्लाह तुम जो है वो हमारे साथ हो। कहते हैं कि जब शहादत से चंद महीने पहले ये गए मदीने और मक्का, जिनको खबर शायद यकीन उनको मालूम हो गया था मेरा वक्त आखिर है तो मैं आखिरी ज्यारत कर लूँ, मस्जिद नबवी भी गए, मक्के भी गए और वहाँ मौजूद असहाब से ही मिले, उम्मे सलमा से खुसूसी तौर पर इनका तस्करा मिलता, उम्मे सलमा से मिले, तो उम्मे सलमा ने बताया कि तुम्हारे तुम्हें जो है बहुत अच्छे उससे याद किया करते थे रसूलुल्लाह, और वहाँ के जो असहाब थे आइम्मा तमाम लोग जो है वो बड़ी अच्छी नज़रों से जो है वो देखा करते थे मीसम को। इब्ने अब्बास से उनकी मुलाकात हुई, इब्ने अब्बास कौन? मुफस्सिर कुरान, अली के बेहतरीन शागिर्दों में शुमार होते हैं और इनकी स्पेशलिटी थी तफसीर कुरान, जब भी आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह तो जगह जगह आपको इब्ने अब्बास का तस्करा मिलेगा। ये वही इब्ने अब्बास है जिनको मौला अली तालीम दिया करते थे बिस्मिल्लाह, सूरह फातिहा शुरू की, बिस्मिल्लाह शुरू की, बिस्मिल्लाह में बे पे अटक गया, बे का नुक्ता ही डिफाइन नहीं हुआ पूरी रात। तो इब्ने अब्बास वन ऑफ द ब्राइट स्टूडेंट ऑफ इमाम अली, वो बहुत ही खास शागिर्द थे, वो तक मीसम तमाम से डिक्टेशन लिया करते थे, वो आगे अपना जिसे कहते हैं कि अलमुकद्दस लेके मीसम तमाम मुझे बताइए आपने जो इल्म हासिल किया अली से मुझे भी सिखाइए मुझे, तो मीसम तमाम ने उसकी उनकी कुछ छोटी सी मुख्तसर सी क्लास ले ली तफसीर से मुतल्लिक, और उसके बाद जो है अपने बारे में बताया कि देखो मैं इस तरह शहीद किया जाऊँगा। अब वो इब्ने अब्बास लिखे जा रहे हैं लिखे जा रहे हैं लिखे जा रहे हैं, फिर जब आखिरी सफ़ा उन्होंने देखा कि जिसमें उन्होंने अपनी शहादत की खबर दी हुई थी, कहें ये थोड़ा इररिलेवेंट हो गया, ये कुछ ज़्यादा कह गया, तो यूँ करके वो फाड़ने लगे कि ये लगता है कि इल्म नजूम इल्म कहानत को इस्तेमाल करते हुए आपने अपनी शहादत की बात करके, नहीं नहीं बिल्कुल सही कर रहा हूँ मौलानी सुनी, तुम ऐसा करो इस तहरीर को अपने पास रख लो और कुछ दिन सब्र कर लो, अगर मेरी शहादत इस तरह हो गई तो हो सकता है तुम्हें ये तहरीर फाड़नी ना पड़े, ये तुम्हारे काम आ जाए। तो इब्ने अब्बास ने वो तहरीर संभाल के रख ली और कुछ ही दिनों बाद पता चला कि उनको बिल्कुल उसी तरह शहीद किए गए जिस तरह उन्होंने खबर दी थी, और फिर जो है वो बाज रहे इस तहरीर को फाड़ने से। तो इब्ने अब्बास जैसे मुफस्सिर कुरान मौला अली के बिल्कुल करीब तरीन शागिर्द, ज़्यादा वक्त गुजारा होगा इब्ने अब्बास ने बनस्बत मीसम तमार के, उनके ख़ानदान के थे लेकिन फिर भी वो डिपेंडेंट थे इनसार करते थे मीसम तमार की जिसे कहते हैं मारिफत पे उनके इल्म पे। एक दफा किश्ती में बैठे हुए थे एक अबू खालिद नामी शख्स के साथ दरिया फुरात पे, एकदम से अचानक से कहने लगे हाकिम शाम का इंतकाल हो गया, एकदम हम कहीं बैठे हुए होते ना पाकिस्तान जीत गया पाकिस्तान जीत गया, हाँ भाई मैंने स्कोर देखा मेरे जो है मोबाइल पे स्कोर आया कि पाकिस्तान जीत गया इतने रन से जीत गया। तो उस जमाने में इस किस्म की खबरें हुआ करती थी, मौला अली दिया करते थे नाउज़ुबिल्लाह, मेरा मुझे लगता है कि अगर मौला अली आ जाए तो हम लोग यही कहें मौला अली तो बताएं स्कोर क्या है मोबाइल काम नहीं कर रहा इंटरनेट। जरूर जमाने में लोग मौला अली से कुछ पूछने की बजाय ईमान को बढ़ाने की बजाय मेरे सर में बाल कितने मेरी बकरियां किधर हैं, ये उल्टे सीधे सवाल तो आजकल भी लोग ये T20 का जो है या टूर्नामेंट का या फुटबॉल का मैच पूछेंगे। तो अब वो शख्स लगा ये कौन सा वक्त है ये कौन सा माहौल है ये बात करने का, बैठे बैठे एकदम से इनको जो है वो जोश आया और हाकिम शाम मर गया। तो कुछ जुम्मे के दिन जो आने वाला जुम्मा था उस दिन खबर आ गई कि हाकिम शाम का इंतकाल हो गया, लेकिन ये बात तो 3 दिन पहले जो है उन्होंने बतलाई थी। अब वो कैलकुलेट करने लगे एग्जैक्टली वहाँ भी कुछ आया शाम में भी और यहाँ भी कंफर्म किया तो पता चला एग्जैक्टली वही वक्त था कि शाम के मरने का जिस वक्त वो दोनों किश्ती में बैठे हुए थे और मीसम ने ये जुमला कहा था कि शाम का इंतकाल हो गया। तो इनको मौला ने न सिर्फ अपनी शहादत की खबर बल्कि दूसरों के हाल अहवाल बता दिए थे। ये जब इब्ने ज़ियाद की जेल में थे इनकी मौला आपने शायद वो मूवी भी देखी हो जिसमें जो है मुख्तार के साथ इनकी मुलाकात है, तो मुख्तार को बाकायदा वो शाबाश दे रहे थे उसकी उनकी हौसला अफजाई कर रहे थे और वो बड़ा परेशान कि ये मुझे क्यों शाबाश दे रहे हैं हौसला अफजाई कर रहे हैं, और कहते हैं कि उसी दिन मुख्तार के की आज़ादी का परवाना आया कि मुख्तार को जो है वो आज़ाद कर दो।
मुख्तार को जो है वो उन्होंने आजाद कर दिया, फिर बाद में उन्होंने ग्रोह बनाया और वो जीते। तो ये मीसी में तम्मार को खबरें किसने पहुंचाई थी? मौला अली ने पहुंचाई थी, और वो खबरें फिर जो है वो लोगों ने पहुंचाई। इनकी शहादत बड़ी अजीब है और वाकई दिल हिला देने वाली और खून के आंसू और रोने वाली है। ये जब गए थे कुमैल ये इब्ने ज़ियाद के दरबार पर, अच्छा अक्सर तारीखी जगहों में लिखा हुआ भी है कुमैल इब्ने ज़ियाद, और ब्रैकेट में लिखा हुआ था डजंट मीन इब्ने ज़ियाद, ही हैज़ नो रिलेशन विद इब्ने ज़ियाद। लोग इब्ने ज़ियाद को कुमैल बिन ज़ियाद से मिला देते हैं, तो ऐसा नहीं। हुर बिन यजीद रियाई, यजीद तो उसके नाम से भी आता है, इसका मतलब नहीं यजीद का बेटा। तो वहाँ नाम उस जमाने में ऐसे ही हुआ करते थे, लोग रखते थे बरन अब्दुलरहमान इब्ने गुलजम, नाम देखें और काम देखें आप। तो ये गए वहाँ पर, तो इब्ने ज़ियाद मौजूद था, तो उसने कहा कि अली की से बरात का इजहार करूँगा, मैं तो नहीं करूँगा अली से बरात का इजहार, कहने फिर मरने के लिए तैयार हो जाकर लगे, इसकी खबर तो मुझे मौलाना ने बहुत पहले दे दी है। जब मौलाना ने जब खबर दी थी तो वो मुकाम भी बता दिया, देख लें ये है वो खजूर का दरख्त जहाँ तुम्हें कुर्बान किया जाएगा, शहादत तुम्हारी होगी, जो जहाँ तुम्हें हमें बता दिया है कि यहाँ पर तुम्हें आएगी पुलिस पकड़ ले, यहाँ पर तुम्हें पकड़ के मारा जाएगा, यहाँ पर तुम्हें जो तुम्हारा सर काटा जाएगा, हम फ्रंट कैनेडा का टिकट कटा लें इमिग्रेशन में, पाकिस्तान आएंगे नहीं हम, कुछ भी हो जाए। यकीन कीजिए उस दिन से रोजाना पानी, क्या ईमान देखें आप, हमारे तो हाथ कांप जाए, पानी दे रहे हैं, ये नहीं कि दुआ कर रहे हैं अल्लाह भैया किस तरह नीस तो नाबूद हो जाए, तरह याद हट जाए, कुछ हो जाए, तो पानी दे रहे हैं। फिर दो रकात नमाज शुक्राना, दो रकात नमाज शुक्राने की अल्लाह तुमने इतनी बड़ी तौफीक दी, अभी से अपने आप को वार्म अप कर रहे हैं, अभी तो अपने आप को तैयार कर रहे हैं और बड़े खुशी और खुशू से बहुत सुकून से बिल्कुल तैयार हैं। तो इब्ने ज़ियाद के दरबार में पहुंचे, इब्ने ज़ियाद ने कहा कि अगर तू अली से बराअत का इजहार नहीं करेगा तो मैं तैयार हो जाऊँ मौत के लिए, कहने मैं तो तैयार हूँ, मरने इसकी मुझे खुशखबरी दी है। अब इब्ने ज़ियाद जो है और परेशान गुस्से में कि क्या खुशखबरी दी है, कहने उन्होंने कहा है कि तू मुझे कत्ल करेगा, मेरे हाथ पैर काटेगा और मेरी जबान को कटा करेगा। तो अब ये सोचने का मैं क्या करूँ, इसके कॉन्फिडेंस का इतना अच्छा मानना कोई मसला नहीं है दुश्मन को इब्ने ज़ियाद हज्जाज इन लोगों के लिए, लेकिन जब ये इन लोगों के कॉन्फिडेंस देखा करते थे ना तो इनके तन बदन में आग लग जाया करती थी, ये कैसे लोग हैं, किस मट्टी के बने हुए लोग हैं, मैं उसको मौत की खबर दे रहा हूँ, ये कह रहा कि बहुत अच्छी बात है, वेल डन, मोस्ट वेलकम, गो अहेड। तो उसने कहा कि ठीक है मैं तेरे हाथ पैर तो काटूंगा, सूली पे भी चढ़ाऊंगा, लेकिन तेरी जबान नहीं काटूंगा, ये बतलाने के लिए कि तेरा मौला झूठा है, मैं सूली पे भी चढ़ाऊंगा, हाथ पैर भी काटूंगा, जबान नहीं काटूंगा तेरी। कहेंगे मेरा मौला झूठ बोल ही नहीं सकता, नहीं बोल सकता। तो अब क्या किया, अच्छा जिसके खिलाफ इन्होंने कंप्लेन की थी वो था कूफे का वाली अमर बिन हुरैस, उसके घर के अपोजिट जो दरख्त था वहां दी, क्योंकि अमर बिन हुरैस की कंप्लेन करने गए थे कूफे वाले, भी जाहिर सी बात है इन्हीं को आगे बढ़ाते थे कि भाई ये बड़ी कंप्लेन वो कर रहा है, करप्शन कर रहा है, टैक्स ले रहा है, कीमतें जो है हमें जो है वो ज़्यादा करनी पड़ रही है, कारोबार नहीं हो रहा, सारा मंदा हो गया, जैसे हमारे यहाँ हुकूमतें करती हैं। तो अमर बिन हुरैस की कंप्लेन करने गए थे, शिकायत किसके पास, इब्ने ज़ियाद के पास, कि अपनी कोई कंप्लेन नहीं, कोई शियाने अली या मज़हब अहले बैत के हवाले से इमा के हवाले, नहीं नहीं कि भाई आवाम परेशान है, कूफे के ताजिर, जिस तरह हमारे यहाँ ऑल कराची ट्रेड एसोसिएशन होती है उसमें कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन होता है, खजूर वाला तो नहीं मिलेगा हमको, क्योंकि उसने खजूर वाले को बना दिया कि ये जो है कलमे हाथ बुलंद करने की इस्तेदात रखता है। मैंने कहा तमाम लोगों ने मुझे अपना नुमाइंदा बना के भेजा है और आप जो है इसको निकालें, इसको हटाएं अपनी जगह से। हुरैस भी पहुंच गया, अमर बिन हुरैस भी, उन्होंने नहीं ऐसी कोई बात नहीं, ये जो है बस शियाने अली में से है और ये जो है लोगों को आपके खिलाफ भड़का रहा है, उल्टा जो है इब्ने ज़ियाद को पट्टी पढ़ा दी। खैर इब्ने ज़ियाद तो बहाना ढूंढा करता था कि किसी तरह जो है मैं कत्ल करूँ इन लोगों को चुन चुन के। तो उसने कहा भाई तुम्हारा सारे दावे गलत हैं, हुरैस अमर बिन हुरैस तो कह रहे हैं ऐसा नहीं है, और हुरैस तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे घर के सामने इसको सूली पे चढ़ाऊंगा। और अमर बिन हुरैस के घर के सामने वही दरख्त था जिसके सामने इशारा करके मौलाना ने कहा था कि यही वो दरख्त होगा कि जहाँ तुम्हें सूली चढ़ाई जाएगी। अच्छा यहाँ ध्यान में रखिए, एक होता है फांसी और एक होता है सूली। फांसी ये होता है कि आपको तख्तेदार पर चढ़ाया, फंदा डाला, तख्ता हटाया, आप नीचे गए यानी ऊपर गए, या तो आपकी हड्डी टूटी या सफोकेशन दिया इंतकाल विद इन फ्यू मिनट्स। सूली ऐसी नहीं होती, सूली ये होती है जैसे स्लीप पे चढ़ाते हैं कीले ठोक के या रस्सियों से बांध कर, खजूर का कोई तना मुंतखब करते थे और उस पर रस्सियों से बांध दिया करते थे, तो इनको जाके बांध दिया।
अच्छा उस वक्त ये भी किया करते, अच्छा इसका मकसद, सूली का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये हुआ करता था किसी तरह तड़पा तड़पा के मारे, सिर्फ ये नहीं कि मुझे खुशी हो मैं अपने दुश्मन को तड़पा तड़पा के, नहीं, हो सकता है इस तकलीफ की वजह से अपने नजरिए से फिर जाए, बस वो ये चाहते थे। तो देखो ऐसे होते हैं अली के चाहने वाले जो है वो थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त ना कर सके, और हमें फख्र है, हमें फख्र है कि अगर हम लोगों को तकलीफ दी जाए इंशाल्लाह हम अपने नजरिए से नहीं पड़ेंगे। बोल्टन मार्केट का, बोल्टन मार्केट में जो धमाका हुआ था बम ब्लास्ट का, वो इस बात की वीडियो फुटेज उसकी गवाह है कि लोग भागे नहीं थे, आलम गिरा नहीं था, बम ब्लास्ट हुआ था, लोग शहीद हो चुके थे लेकिन फिर भी जुलूस जारी रहा, यानी कि जुलूस कैंसिल नहीं। बहरहाल तो उन्होंने कहा कि मैं तुझे सब कुछ करूँगा तेरे साथ, तेरी जबान नहीं काटूंगा, सिर्फ बताने के लिए कि तेरा मौला झूठा है। इनको जो है वहां पे सूली पे चढ़ा दिया गया, रस्सियों से बांध दिया गया, पीठ पे खंजर भोंक दिया जाता था, घोप दिया जाता था, और इस तरह घोपा जाता था कि खून ज्यादा ना निकले, बिल्कुल अंदर तक हैंडल उसका जो है वो बर्छी जो है वो बाहर रहती थी और खून टपकता था एक एक खतरा, जिससे तकलीफ हुआ करती थी। आपका एक जख्म लग जाए आप फौरन से प्लास और कोई बैंडेज और मरहम, वो खून टपक रहा था, पहले दिन टपका, दूसरे दिन खून टपकता रहा, और वो इसी तरह फिर दूसरे दिन जो है कहा कि इसके हाथ पैर काटो, उन्होंने उसके हाथ पैर काटे। अच्छा हम आप या कोई शख्स तो वो क्या कहेगा, वो कहेगा मुझे छोड़ दो, मेरी जा बख्शी कर दो, मुझे कहीं कहीं ले जाओ, मैं यहाँ पे कुछ नहीं करूँगा, कूफे भी नहीं रहूँगा। कहते हैं कि मीसम तमार उस हालत में लोगों को कहा करते थे, ए लोगों आओ आखिरी वक्त है, मैं तुम्हें मौला की वो हदीसें सुनाऊँ जो तुमने इससे पहले कभी नहीं सुनी होंगी, आखिरी वक्त था, शहादत करीब थी, उन्होंने कहा मैं ऐसी हदीसें सुनाऊंगा कभी नहीं सुनी होंगी, मैं तो जा रहा हूँ इस दुनिया से, अच्छा है मैं तमाम राज अफशा करके जाऊँ। फिर उन्होंने मौला के अहले बैत के फजाइल बयान करना शुरू किए और बनू उमैया के रजाइल बयान करना शुरू किए, और लोगों का इश्तहा, बाजार खाली हो गए, दुकानें वीरान हो गई, रस्ते सुनसान हो गए, लोग कहाँ है, सूली के पास, लोग क्या कर रहे हैं, मीसम तम्मार को सुन रहे हैं। पूरा शहर कूफा उस खजूर के दरख्त के तने के गिर्द हाला बांध के खड़ा हो गया, और सामने उसका घर अमर बिन हुरैस का, वो परेशान कि मेरे घर के सामने मजमा, और मेरे ही बारे में, मेरे ही हुक्मरानों के बारे में जिनका मैं खाता हूँ उनके बारे में लड़ाइयाँ हो रही है। अब ये गया अमर बिन हुरैस अपने ज़ियाद के पास कि तूने ये क्या किया, किस शख्स को सूली दे दी, तुझे तो उसको हैदराबाद में रख के खामोशी से मार देना चाहिए था। बोले क्यों, क्या हुआ, कहते थे वो तेरे बारे में बनू उमैया के बारे में जहर उगल रहा है और अली की हदीसें बता रहा है कि अली ने ये कहा, अली ने वो कहा, पूरा कूफा जमा है, ये ना हो कि हुजूम वहां से हटकर तेरे दरबार पे धावा बोल दे। उसे फौरन अपने गुलाम को कहा कि जल्दी से जा इसकी जबान कता कर दे। जब जबान कता करने के लिए इब्ने ज़ियाद का गुलाम ऊपर चढ़ा तो फौरन उन्होंने अपने बयान को रोक के कहा, लोगों मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मेरे मौला ने कहा था कि तुम्हारे हाथ पैर काटे जाएंगे और तुम्हारी जबान कता की जाएगी, तो इब्ने ज़ियाद ने कहा था मैं तेरे हाथ पैर तो काटूंगा लेकिन जबान कता नहीं करूंगा, ये बताने के लिए कि तेरा मौला झूठा है, तो देख मेरा मौला झूठा नहीं है, इब्ने ज़ियाद झूठा है, देखो आज मेरी जबान कता की जा रही है। बस उसने ये कहा मीसम तम्मार ने, गुलाम इब्ने ज़ियाद के गुलाम ने उसी वक्त उनकी जबान को कता किया, और जबान कतल करने के चंद ही लम्हों बाद आपकी रूह जो है परवास करे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो मीसम तम्मार आपने देखा कि ये वो लोग थे, कुमैल बिन ज़ियाद, ये वो लोग थे जिन्होंने हकीकी मानों में मौला के दावे मोहब्बत को जो है वो सच साबित करके दिखाया। हम जो है बड़े आराम से कह देते हैं कि हम मौला अली के मानने वाले हैं, अहले बैत के चाहने वाले हैं, लेकिन थोड़ी सी तकलीफ धूप की, थोड़ी सी तकलीफ रोजे की, थोड़ी सी तकलीफ भूख प्यास की नहीं बर्दाश्त होती। यहाँ पूरा का पूरा कुमैल बिन ज़ियाद की घर की औरतों को जिंदान में डाल दिया गया, कुमैल बिन ज़ियाद के कबीले को जिंदान में डाल दिया गया, मीसम तम्मार को उनके घर के सामने, उनके मोहल्ले वालों के सामने जिसकी शिकायत करने गए थे उसी के घर के सामने सूली भी चढ़ा दिया। तीन दिन तक वो लटके रहे और मौला ने कहा था कि तुम्हें तुम्हारी जबान पता होगी, तुम इस तकलीफ से गुजरोगे और फिर तुम्हारा जो है वो इंतकाल होगा, तुम कत्ल होने का कोई बात नहीं, अगर हो भी जाऊँ तो मैं सब्र करूँगा। कहते हैं कि इब्ने ज़ियाद ने सख्ती से मना किया था कि मीसम तम्मार की लाश को कोई ना दफनाए, लेकिन कुछ दिन गुजरे, खामोशी से रात के अंधेरे में कबीले मुराद
कि लोग आए और खामोशी से आपको जो है उसी दरख्त के पास जो है वहाँ पे तदफीन दफना दिया गया, और फिर बाद में लोगों को पता चला तो वो बहरहाल कुछ नहीं कर सकते। बहरहाल ये हमारे लिए एक पैगाम है, मिस मिंदमार से हमें मिला कि हमें जो है फ़कत दावा नहीं करना चाहिए, हमें जो बाकायदा जो है वो उसको उस दावे को सही साबित करना चाहिए। अगर कोई तकलीफ आ रही है तो आप ये ना कहें कि मुझ पर तकलीफ क्यों नहीं, मुझ पर तकलीफ क्यों आ रही है, औरों पर क्यों नहीं आ रही। आपको तो खुश होना चाहिए कि आप अब मौला के खास लोगों में शामिल हो गए, आपको मैल बिन ज़ियाद के साथ शामिल हो गए, मिस मिंदमार के साथ शायद शामिल हो गए। जितनी ज़्यादा तकलीफ होगी इंशाल्लाह मौला के उतने ही करीब होंगे, क्योंकि हमें यकीन होना चाहिए कि अगर हम कोई कुर्बानी दे रहे हैं तो करबला से बड़ी तो नहीं, हमको कुर्बानी दे रहे हैं तो आइम्मा से बढ़ के कुर्बानी तो नहीं दे रहे। हमारे आइम्मा और जिनके नक्श कदम पर हम चलने की कोशिश कर रहे हैं उन्होंने हमसे ज़्यादा कुर्बानी दी। पाँचवा मुकाम जो इतराफ़ मस्जिद कूफा के हवाले से हमें मिलता है और बहुत अहम मुकाम ज़ियारत है, वो है बैत अली। आपको मालूम होगा अगर तारीख के और आप पलटाए कि जब मौला अली को खलीफा बनाया गया तो उस वक्त शोरिशें साजिशें और फितने अपने उरूज पर थे और इनका गढ़ इनका मरकज कूफा था, और वैसे भी मौला को खिलाफत पर आते ही बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा, और जिसमें सबसे बड़ा चैलेंज ही यही था कि अपनी खिलाफत की बेअत लेना। बहुत सारे लोगों ने हाकिम शाम की सरकर्दगी में रहनुमाई में आपकी बेअत करने से इनकार कर दिया था। अगर मदीने में रहते तो फिर वही बात कि मदीना शहर की हुरमत जो है वो पामाल होती। मौला अली के खिलाफत पे आते ही जंगों का साजिशों का फितनों का दौर शुरू हुआ, और तीन बड़ी जंगें जैसे आपको मालूम है जंग जमल है, जंग सिफीन है, जंग नहरवान हुई, और यूँ समझ लीजिए 4.5 साल का जो दौर है वो इन्हीं साजिशों को निपटाते हुए इन्हीं साजिशों को ख़त्म करने में जो है गुजर गया। अगर ऐसा ना होता तो बिलाशुबा आपका दौर जो है वो सुनहरी तरीन दौर में लिखा जाता, और हम फिर भी यही समझते हैं कि सुनहरी तरीन दौर था क्योंकि कम अज़ कम इस दौर में मुनाफिकीन की पहचान हो गई, दुश्मनाने अहले बैत की लोगों को पहचान हो गई। अगर ये जंगें ना होती और मौला अली के खिलाफ लोग सफ आरा ना होते तो हमें कैसे पता चलता कि कौन इस्लाम से मुखलिस है और कौन इस्लाम के लिबादे में इस्लाम से मफादात हासिल करना चाहता है। बैत अली के हवाले से ये कहा जाना चाहिए कि जब मौला अली कूफे में आए तो आपको मालूम है दारुल इमारा उस वक्त गवर्नर या खलीफा के ज़ेर इस्तेमाल हुआ करता था, चनाचा उन्होंने मौला अली से दरख्वास्त की क्योंकि आप खलीफा हैं तो आपके शायाना शान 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 ये है कि आप इस इमारत में जिसमें गवर्नर और खलीफा या हुक्मरान तबका रहा करता था आप रहें। तो मौला अली ने कहा कि मुझे दारुल इमारा से जुल्म की बदबू आती है और मैं यहाँ नहीं रह सकता, चनाचा आपके लिए घर का बंदोबस्त किया गया। कुछ रिवायतों के मुताबिक ये घर आपने खुद अपने हाथों से मट्टी से बनाया कच्चा घर, और कुछ रिवायतों के मुताबिक आपकी बहन उम्मे हानी ने जो है इस घर को आपके लिए हिबा किया। उम्मे हानी वही हैं कि जिनके घर से रसूलुल्लाह जो है मेराज की रात जो है निकले थे और सफ़र उन्होंने आपके घर से शुरू किया था। चुनाचा उम्मे हानी ने अपना घर आपको दिया, ये भी मुमकिन है कि उन्होंने अपना घर आपको दिया हो और फिर आपने अपने हाथों से उसमें कुछ तरमीम की हो। बहरहाल ये इनका जो है घर कुछ रिवायत के मुताबिक उम्मे हानी और कुछ के मुताबिक खुद अपने हाथों से बनाया हुआ घर था। जब आप बैत अली में दाखिल होंगे तो ये इनका मरकजी दरवाज़ा है। अच्छा, ये ओरिजिनल घर नहीं है, असली घर नहीं है, यानी इसकी जो ईंटें हैं वो नहीं है जो ज़माने में इस्तेमाल होती थी, कच्चा मट्टी का घर उन्होंने बनाया था। भारत प्रिजर्व करने के खातिर हम इसको जो है वो मट्टी से बना हुआ देखते हैं। ये इसका मरकजी दरवाज़ा है कि जहाँ से आप दाखिल होते हैं। जब हम दाखिल होंगे, दाखिल होते ही चंद कदम चलने के बाद 300 मुरब्बा मीटर पे जो है ये बना हुआ है। दाखिल होने के फौरन बाद सामने आपको दीवार नज़र आएगी। ये मौला अली के घर के एयर कंडीशन नहीं है, आप ये मत समझिएगा, ये अभी लगाए गए हैं, और जब अय्याम मखसूसा होते हैं मुनासिबतें होती हैं तो ये घर जो है खचा खच भरा होता है और लोगों के चलने की जगह नहीं होती, और बाज़ वक़्त ये भी हुआ है कि
सांस बंद होके या दम घुट के लोग बेहोश हो गए हों एंड मुमकिन है मर भी गए हों, इतना ज़्यादा इसमें रश होता है। तो उस मकसद के लिए बेहतर तो यही है कि आप बहते अली उस उन दिनों जाएं जब जो है रश के अयाम ना हो। बहरहाल ये दीवार आपको नज़र आएगी जैसे आप घर में एंटर होंगे, उल्टे हाथ पे जब आप मुड़ेंगे तो ये जो है हसन हुसैन का कमरा था जहाँ वो रहते थे। और इस कमरे को कुरान का कमरा भी कहा जाता है जिससे सबो शबो रोज जो है सुबह शाम जो है क़िरत की आवाज़ें आया करती थी। और ये भी कहा जाता है कि यहाँ पर मौला अली जो है वो लोगों से मिला करते थे, या उससे पहले एक छोटा सा कमरा तो नहीं कॉरिडोर कह लें वहाँ पे मेहमानों से मिलने का एहतमाम किया जाता था। जब आप ये कमरा देख लें और वापस उसी जगह पर आएँ जहाँ पे हमने आपको बताया था अभी, तो सीधे हाथ पे एक छोटी सी राहदारी कॉरिडोर टनल जा रही है और बमुश्किल उसमें दो अफराद जो है वो चल सकते हैं। तो वहाँ से जब आप गुजरेंगे तो चंद कदम के फासले पे आपको जो है वो कुआं नज़र आएगा। देखिए ये कुआं नज़र आ रहा है, पहले जो है लोग यहाँ खड़े होकर पानी पीते थे, यहाँ पे जो है मशकीज़ा यहाँ पे प्याले रखे हुआ करते थे, लेकिन लोगों के हुजूम की वजह से और बदनज़मी की वजह से यहाँ इस कुएँ को पानी निकालने के हवाले से बंद कर दिया है और पाइप लगा दिया है, और पाइप जो है वो बैते अली के बाहर तक जा रहा है। आप सुकून से वहाँ से पानी भर सकते हैं, पानी पी सकते हैं, अपने साथ ले जा सकते हैं, जो यकीनन सआदत में बरकत में आबे जमसम से कम नहीं। तो ये कुआँ मौला अली के बारे में कहा जाता है उन्होंने खुद अपने हाथों से खोदा था। तो ये जो सीधे हाथ पे हमने बताया कुआँ है, इसी के आगे चंद कमरे हैं जहाँ पे आपकी ज़ौजा उम्मुल बनीन रहा करती थी, जहाँ पे जो है आपकी साहबजादियाँ जनाब ज़ैनब उम्मे कुलसुम रहा करती थी। और ये जो कुआँ है यहीं पर आपको जो है गुस्ल दिया गया था जब आपकी शहादत हुई थी। आप देख लीजिए मौला अली का कच्ची मिट्टी से बनाया हुआ घर अभी तक आबाद है, ज़ायरीन की तवज्जो का मरकज़ है, और इसके साथ जो खुलफा का या हुक्मरानों का या हाकिमीन का दारुल इमारा था यानी मेन बिल्डिंग और जो कई हज़ार गज पर मुश्तमिल थी वो बिल्कुल वीरान और सुनसान पड़ी, बल्कि लोगों को मालूम भी नहीं है, बहुत से लोगों को वो वहाँ से होके आ जाते हैं कि ये कौन सी जगह है, क्योंकि वो चटियल मैदान और घास फूस जिसे कहते हैं कि बिल्कुल वीरान बेआबान शक्ल इख्तियार कर गई है, ना उसका कोई पुरसान हाल है और ना लोग वहाँ पर जाने में कोई दिलचस्पी रखते हैं। जब आप मस्जिद कूफा से निकलेंगे तो हमने बताया कि आजकल मस्जिद कूफा जाने का और आने का रास्ता जो है वो बाबे सौबान है। तो जैसे आप निकलेंगे बिल्कुल सामने आप देखेंगे खतीजा बिनते अली जनाबे अली की सबसे छोटी सबसे आखिरी साहबजादी, जब उन्होंने शादी की थी आखिरी तो आपकी शहादत से करीबन 3 साल पहले इनकी विलादत हुई, लेकिन बचपन का मतलब है चंद ही महीने बाद इनका इंतकाल हो गया था, जिस साल पैदा हुई थी उसी साल 37 हिजरी में आपका जो है वो इंतकाल हो गया। और बिनते मुहैयात जो है इनकी वालिदा थी, उनका लकब जो मुहैयात था। 7वां मुकाम मुकाम यूनुस है। अच्छा, जब आप कूफे जाएंगे, कूफे की मस्जिद मुकामात और उसके अमाल वगैरह वो तो आप करेंगे, उसके अलावा आपको जो ज़्यारत के लिए ले जाया जाएगा वो है बैत अली, वो इसलिए कि वो बिल्कुल साथ ही है तकरीबन वॉकिंग डिस्टेंस पे, और उससे थोड़ा सा आगे जाएंगे तो मिसम तम्मार, ठीक है। इसके अलावा वहाँ ज़्यारत नहीं करवाई जाती, ये जो अभी हम आपको 3-4 ज़्यारत अभी बतलाएंगे ये गैर मारूफ ज़्यारत हो सकता है वो आपको करवाई भी ना जाए, लेकिन अगर मिल जाए मौका, अगर काफिले वाले ले जाए तो बहुत अच्छा है। मुकामी यूनुस है कूफे में, जो कि आपको फरात की तरफ उसके मशरकी रास्ते में 1 किलोमीटर आपको चलना पड़ेगा कूफे की मस्जिद से, तब ये मुकाम आएगा। लेकिन इस मुकाम का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर हज़रत यूनुस दफन है, इस मुकाम के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर मछली ने हज़रत यूनुस को उगला था। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो है उनके बारे में कहा जाता है। अच्छा, ये देखिए, ये पहले देख लीजिए, ये मरकज़ है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की जो मूसल में है,
तो मुकाम यूनुस का मतलब ये नहीं है कि यूनुस अलैहिस्सलाम यहाँ दफन है। यूनुस अलैहिस्सलाम कहाँ दफन है? मुसल में, वो बहुत दूर है और वो दाइश की सरगर्मियों का अमूमन मरकज रहा करता है। तो ये जो मुकाम हमें अभी हमने आपको बताया मुकाम यूनुस, ये जो है फरात के मशरकी रास्ते 1 किलोमीटर पे है और इसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ पे मछली ने उगला था। 1 हफ्ते आप दरियाई या समंदरी सफर में रहे, 1 हफ्ता आप मछली के पेट में रहे, 1 हफ्ता जब मछली ने उगला अपने पेट से तो जजीरा कह लीजिए या एक जगह जहाँ पे उनको उगला था वो यही जगह थी जो अब फरात के रास्ते पे मौजूद है 1 किलोमीटर दूर मस्जिद कूफा से। जब उगला था तो ये जजीरा नुमा जगह थी, वहाँ पे एक पेड़ था और पेड़ पे कद्दू की बेल थी और उस कद्दू से जो है वो रस टपकता था और वो यूनुस अलैहिस्सलाम के मुंह में जाता था। यूनुस अलैहिस्सलाम को जब मछली ने उगला था तो उनकी जो कंडीशन थी, बॉडी स्टैच्योर था, वो बिल्कुल न्यू बॉर्न बेबी की तरह था। जो नौजायदा बच्चा होता जो अभी अभी पैदा हुआ हो, इतने कमज़ोर नहीं फर लागर हो चुके थे मछली के पेट में रह के 4 हफ्ते, कुछ उसके रवायत के मुताबिक 40 दिन। तो वो बस जिस तरह बच्चा झूले में लेटा रहता है इस तरह वो लेटे रहते थे और ऊपर से कद्दू के अंदर से रस टपकता था जो उनके मुँह में गिरता था, बस उसी को वो चाट लिया करते थे। कहते हैं कुछ अरसे बाद, 1 हफ्ते बाद या 10 दिन बाद जो है वो जिस दरख्त पे कद्दू की बेल थी उस दरख्त की जड़ों को दीमक ने चाट लिया, किसी कीड़े ने काट लिया। तो जब वो दरख्त गिरा तो कद्दू की बेल भी जो है वो गिर गई जो उनका आखिरी सहारा था। तो वो बहुत मगमूम हुए और रोने लगे और अल्लाह ताला से कहा कि एक तो सहारा था मेरे ज़िंदगी का, मेरी हयात का, और वो भी मेरे हाथ से चला गया। तो अल्लाह ने कहा कि तुमको उस कद्दू की बेल के जाने पर, तबाह होने पे अफसोस हो रहा है जो तुमने नहीं लगाई, वो दरख्त तुमने नहीं लगाया, ठीक है, लेकिन उस पर उसके हाथ से जाने पे तुम्हें अफसोस हो रहा है, लेकिन 1 लाख लोग नैनवा में अजाब इलाही का शिकार होने जा रहे थे और तुम्हें उसका कोई अफसोस नहीं हुआ। फिर अल्लाह ने उनको बताया कि जिन लोगों के लिए तुमने बद्दुआ की थी और जिन लोगों पे अजाब आने वाला था, चूंकि अजाब को देख कर उन्होंने तौबा कर ली थी, हमने वो अजाब उनके पास से हटा लिया। और यही वजह थी कि यूनुस अलैहिस्सलाम जब गए वो समझे अब खंडर बन चुका होगा उनका इलाका नैनवा जहाँ पे इनकी उम्मत थी। पता चला कि वो बिल्कुल खुशहाल खुशबाच रह रहे। उन्होंने कहा मैं जाऊँगा तो मुझे शर्मिंदगी होगी, एम्बेरसमेंट होगी, लोग क्या कहेंगे तुम कैसे नबी हो। मतलब सिर्फ सोचा था, लोग ऐसा करने के लिए तैयार नहीं थे, ये सोचा था और ये सोचते हुए वापस आ गए। अल्लाह ताला से रब्ता नहीं किया कि अब क्या हुक्म है, मैं क्या करूँ, जाऊँ कि नहीं जाऊँ। बस उसी तरह के औला के अल्लाह ने इनको ये सज़ा दी थी, इनको मछली के पेट में रहना पड़ा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तौबा को अल्लाह ने कबूल किया। ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, तू पाक है बस मेरी ज़ात में नक़्स है। ये वर्द जो है वो मछली के पेट में करते रहे, इसलिए मछली ने उनको खाया नहीं, मैदे में रहे, मछली के पेट में रहे, लेकिन बाहर से हिफाजत रहे। मगर ये मकद में हज़रत यूनुस अलैहि सलाम मुसल में उनकी कब्र मुबारक है। दाइश ने भी पिछले दिनों जो है इसको ब्लास्ट करने की कोशिश की थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो जगह जो है वो बच गई है। पैगाम हमें यहाँ से यही मिलता है कि किसी काम में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। अगर कोई नुकसान हो रहा हो, वक्ती तौर पे किसी जिसे कहते हैं कि मुसीबत का सामना हो, तो अल्लाह से लौ लगानी चाहिए और इंतज़ार करना चाहिए कि अल्लाह कब अपनी इस आजमाइश को मेरे ऊपर से हटाए और कामयाबी के साथ मुझे इसमें कामयाब करे, सुरखरू करे। 8वां मुकाम जो आपको इतराफ़ मस्जिद कूफा में मिलेगा, मस्जिद हमरा या मस्जिद हमरा। ये मस्जिद और इस जैसी बहुत सारी मस्जिदें जो हैं वो कूफे में मौजूद हैं, और रिवायतों में ये आया है कि कुछ मस्जिदें मुबारक थीं और कुछ मस्जिदें मलऊन थीं। तो जो मस्जिदें मुबारक थीं उसमें मस्जिद हमरा, मस्जिद गनी और मस्जिद जियाफी शामिल थी, लेकिन जिस तरह मदीने में हम देखते मस्जिद जर्रार थी, इस तरह कूफे में भी खारजियों ने मस्जिदें बनाई हुई थी और ये अपनी साजिशें, अपनी प्लानिंग, अपनी मनसूबाबंदी इन मसाजिद में किया करते थे और फिर साजिशें तैयार करके
तो जंग नहरवान और इस जैसे दूसरे वाकयात जो है जन्म लेने का बाइस बनते थे। तो जो मस्जिद मलऊन थी उनके बारे में मिलता है मस्जिद आशस बिन कैस बिन कुंदी, जो कि आपके दौर में जंग सिफीन में आपके साथ था लेकिन नहरवान में आपसे अलग हो गया। मस्जिद जरीर बिन अब्दुल्ला, ये भी मलऊन मस्जिद में थी। मस्जिद सकीफ और मस्जिद समाक, इन मस्जिदों के बारे में कहा जाता है कि ये जो है मलऊन मस्जिदें थी और इन मस्जिदों में साजिशें तैयार हुआ करती थी। बल्कि ये भी मिलता है कि जब इमाम ज़माना आएंगे तो नामुबारक मस्जिदों को ढा देंगे। इसका मतलब क्या हुआ, कूफे में उस वक्त भी जब वो आएंगे ऐसी मस्जिदें मौजूद होंगी जहाँ पे साजिशें तैयार होती होंगी, तो उन मस्जिदों को वो ढा देंगे कि अब मजीद किसी साजिश की गुंजाइश नहीं। कहा यह जाता है मस्जिद हमरा के हवाले से कि यहाँ पर मौला अली ने नमाज पढ़ी थी, इबादत की थी। इसके अलावा अमीर मुख्तार की बैत के हवाले से मिलता है कि अमीर मुख्तार ने अव्वलीन बैत अपने साथियों की इसी मुकाम पर की थी। इसके बाद चंद इमामजादों के रोज़े हैं आसपास कूफे में, कूफे की मस्जिद के आसपास। रोज़ा सैयद हसन मोहल्ले हाशमिया में इनका रोज़ा मिलेगा। इनकी विलादत मदीने में हुई और वफात कूफे में। मोहम्मद बिन हसन मुसन्ना, ये जो है मोहल्ले अब्बासिया कूफा में मौजूद है। इनकी कब्र मुबारक इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पोते थे और कातिल इनका मंसूर तवाने थी। इनकी और इन जैसे बहुत सारे इमाम ज़दगान की हमने बताया कि अब कब्रें दरियाफ्त हो रही हैं, लोगों ने तकिये की वजह से उनको छुपाया हुआ था। इसी तरह इनके हालात ज़िंदगी जो अभी बहुत ज़्यादा मुफसल और मुतरश नहीं है, इंशाअल्लाह वक्त गुजरने के साथ साथ इनके हयात के इनकी सीरत के वाक़ियात भी तश्तरसबाम होते रहेंगे और हमारे सामने आते रहेंगे। जनाब सुलेमान हसन और खतीजा ये भी इमामजादे हैं, ये भी कूफे में के करीब मोहल्ले हिंदिया और शहर हिल्ला के दरमियान में इनकी कब्र मुबारक मौजूद है। इसके लिए थोड़ा सा आपको खुद कूफे से ट्रैवल करना पड़ेगा मस्जिद कूफा से, और ये तमाम जो हैं औलाद इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से ताल्लुक़ रखते हैं। बारहवीं जो ज़ियारत है वो इब्राहिमुल गौमर है, और गौमर कहते हैं रश्क को अरबी में। कहा यह जाता है कि ये बहुत ज़्यादा सखी थे, इतने ज़्यादा सखी थे कि इनको देख के लोगों को रश्क आता था कि हम इन जैसे सखी क्यों नहीं बन जाते। इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पोते थे और हई कंदा नामी मोहल्ले में इनकी जो है वो कब्र मुबारक मिलेगी। दारुल इमारत, देखिए कुछ ज्यारतें तो ऐसी हैं जिनको देख के आपकी रूहानियत में मारिफत में और ईमान में इजाफा होगा, और कुछ ज्यारतें दरहकीकत इबरत लेने के लिए हैं, तो उनको इबरत की निगाह से देखिए। जैसे जब आप तवल्ला करते हैं तो उसके मुकाबले में तबर्रा भी करते हैं। तवल्ला अहले बैत से मोहब्बत का इजहार है और तबर्रा उनके दुश्मनों से बराअत का इजहार है। तो जहाँ आप मस्जिद कूफा देखेंगे, जहाँ आप बैत अली देखेंगे, वहीं आपको दारुल इमारा से भी जो है वो वास्ता पड़ेगा। ये बिल्कुल बीच में वाक़ है, मस्जिद कूफा से बिल्कुल मुत्तसिल है और चंद कदम के फासले पर है आपके मस्जिद अली से। ये देखिए गुंबद नज़र आ रहा है मुस्लिम बिन अकील के रोज़े का, उसके पीछे ये जो तीन रोज़े थे मुस्लिम बिन अकील, हारी बिन उरवा और मुख्तार सक़फ़ी के जो रोज़े हैं उल्टे हाथ पे, जब आप बाबे सोबान से दाखिल होते हैं उल्टे हाथ पे, ये तीनों रोज़े हैं। बस इन रोज़ों के पीछे पूरी जो वो है ज़मीन, इसको दारुल इमारा कहते हैं। और ये भी है वो जगह थी कि जहाँ पे खुलफा का जो है वो महल हुआ करता था। सबसे पहले इसको साद बिन अबी वक़ास ने बसाया जब उन्होंने दीगर असहाब के साथ कूफे में बाकायदा रिहाइश अख्तियार की। ये उस ज़माने से बना हुआ घर या महल था। उसके बाद दीगर हुक्मरान आपके बाद आते जाते रहे। जब आप इमाम अली आए अपनी खिलाफत के ज़माने में, तो जब उनको ये ऑफ़र की गई, पेशकश की गई आप राय रहे, तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि मुझे यहाँ से जुल्म की बदबू आती है। उसके बाद इब्ने ज़ियाद यजीद के दौर में आया। उसके बाद अमीर मुख्तार ने कुछ हिकमत अली अमली को मद्देनज़र रखते हुए इसको इख्तियार किया। उसके बाद मुसब बिन ज़ुबैर और उसके बाद अब्दुल मलिक बिन मरवान। उसके बाद क्या हुआ, एक दिलचस्प
वाकया देखें, ये है शहादतों की तफसीर। ये वो जगह है दारुल इमारा जहाँ से मुस्लिम बिन अकील की शहादत का हुक्म दिया गया, इनको कत्ल करने का हुक्म दिया 60 हिजरी में। फिर यही वो जगह है कि जहाँ पर इमाम हुसैन का सरअकदस लाया गया 61 हिजरी में। यही वो जगह है जहाँ पे उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को मुख्तार सख्फी ने 66 हिजरी में कत्ल किया, और यही वो जगह है जहाँ पे खुद मुख्तार सख्फी को जो है शहीद किया गया 66 ही हिजरी में, ये 6 नहीं 66 है। फिर यहाँ पे मुसअब बिन ज़ुबैर जिसने मुख्तार सख्फी को शहीद किया था उसको कत्ल किया गया, फिर अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को भी इसी जगह कत्ल किया गया, और फिर अब्दुल मलिक बिन मरवान को भी यहाँ पे जो है वो कत्ल किया गया। अच्छा, कहते हैं कि अब्दुल बिन मरवान जो है जब यहाँ पे बैठा हुआ था तो उसको देखकर एक शख्स आया और घूरने लगा उसको, तो अब्दुल मलिक बिन मरवान ने कहा कि मुझे इस तरह क्यों देख रहे हो, तो मुस्लिम बिन नखई उसका नाम था, तो उस अरब आदमी ने कहा कि ये वो जगह है कि जहाँ पे मैंने इमाम हुसैन का सर अकदस इब्ने ज़ियाद के सामने देखा, फिर इब्ने ज़ियाद का सर अमीर मुख्तार के सामने देखा, फिर अमीर मुख्तार का सर मुसअब बिन ज़ुबैर के सामने देखा, और अब मुसअब बिन ज़ुबैर का सर तेरे सामने देख रहा हूँ। ये कह के वो चुप हो गया। जब वो चुप हुआ तो मरवान बिन हकम जो है वो कपकपाते हुए वो खड़ा हुआ और उसने कहा कि इस इमारत को फौरन ढा दिया जाए, और बाहर निकला तमाम लोगों से कहा कि बाहर निकल जाए। और जब जिस वक्त इस इमारत को ढाया गया उस वक्त से लेकर अब तक ये इमारत दोबारा नहीं बनाई गई, तो ये वीरानी है, ये इसकी नहुसत है उस जुल्म की कि जो इस इमारत से जो है वो जारी हुआ। तो यहाँ पे कत्ल होने वाले लोगों की तादाद आप देख लीजिए 4 है, और जो शहीद हुए हैं उनकी तादाद 3 है। और ये पैगाम हमें इस इमारत से मिलता है, इन नफीज़ा लाइब्रतल बाब, बेशक इन चीज़ों में, इन ज़ियारतों में या इन मकामात में जो निगाह रखने वाले हैं और जो इबरत हासिल करने वाले हैं उनके लिए इबरत मौजूद है। जो मारिफत नहीं रखते और जो इबरत हासिल नहीं करना चाहते उनके लिए नहीं है, लेकिन जो इबरत पकड़ना चाहते हैं उनके लिए यकीनन यहाँ पर इबरत मौजूद है। और आखिर में इब्ने मुलजिम की खबर को भी देख लीजिए, इब्ने बतूता ने अपनी किताब में इसका तस्करा किया है, कहने लगे कि जब मैं कूफा घूम रहा था तो मुख्तार सफ़ी की खबर से थोड़ा सा आगे यानी पीछे थोड़े से फासले पे मैंने देखा एक सफ़ेद ज़मीन है और बीच में एक काला रंग का रकबा है, एक सियाह जो है ज़मीन है, सफ़ेद ज़मीन के बीच में एक धब्बा कह लीजिए, एक जगह छोटी सी वो काले रंग की है। वहाँ गए तो लोगों से पूछा ये क्या जगह है, कह लेंगे यहाँ पे अब्दुलरहमान इब्ने मुल्जिम दफन है। कह लेंगे ये सियाह क्यों है, क्योंकि उन्होंने कहा कि कूफे वाले हर साल लकड़ियाँ लेके आते हैं और 7 दिन तक इस जगह को जलाते हैं, यहाँ पर आग जलाते हैं, इसकी वजह से इस आग की वजह से इस जगह को जो है वो स्याही में तब्दील, इस ये जगह जो है वो स्याही में तब्दील हो गई है। बहरहाल कहते हैं कि जब मौला अली को ज़रबत लगी तो ऐन उसी वक्त उस तस्वीर को या उस फरिश्ते को जिसको मौला अली की शबी बनाकर अल्लाह ने आसमानों में रखा हुआ है, आपको मालूम होगा ये वाकया कि फरिश्तों ने इस्तेदा की थी, दरख्वास्त की थी हमें मौला अली का जो है दीदार करवाई जाए, ज़ियारत करवाई जाए, तो इतने हज़ारों लाखों फरिश्तों को कैसे ज़मीन पर भेजे, तो अल्लाह ने एक फरिश्ता बनाया जिसकी शक्ल सूरत मौला अली की तरह बनाई और कहा कि बस ये इनका जैसे बैतुल मामूर है वो काबे का इक्विवेलेंट है आसमानों में, बस उसकी आप उसका आपने तवाफ कर लिया तो आपने काबे का भी तवाफ कर लिया। तो मौला अली की शक्ल का एक फरिश्ता बनाया और कहा कि बस तुम लोग इनकी इसकी इनकी ज़ियारत कर लिया करो और इनकी ज़ियारत मौला अली की ज़ियारत के बराबर है। तो उस फरिश्ते या उस तस्वीर जो भी था जब मौला अली को ज़रबत पड़ी तो ऐन उसी जगह उसी फरिश्ते को भी ज़रबत पड़ी, और जब ज़ियारत करने वाले फरिश्तों ने देखा तो उसी वक्त कहा अल्लाह उम्मल आल फ़तलतल्ला अमीर मुमिनीन, और अब तक यानी कयामत तक वो फरिश्ते इब्ने मुलजिम पे लानत भेजते रहेंगे। एक दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले। और ये तमाम गुफ्तगू मस्जिद कूफा के इतराफ़ की ज़्यारतों के हवाले से मुकम्मल हुई।
जिसमें मरकजी तौर पे बैत अली खदीजा की ज्यारत वैसे मतलब मार की ज्यारत और दीगर ज्यारत इंशाल्लाह आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद ज्यारतों की जो है वो उम्मीद की जाती है। इसके बाद इंशाल्लाह हमारा दर्स 12वां दर्स जो है वो मस्जिद सहला के हवाले से होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ पढ़ा सुना उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अहले बैत के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला से दुआ है कि इनकी दुश्मनों से बराअत करने की तौफीक अता फरमा। इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा और हमें उनके अंसार आवान में शामिल फरमा। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين ایک درود پڑھ دیں اللهم جل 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 يا مولا جل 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 ج